बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सो वेलकम टू दिस क्लास। इट्स क्वाइट अर्ली इन द मॉर्निंग एज यूजुअल, बट इट्स बेटर। सो वी हैव द टाइम इन फ्रंट ऑफ अस। सो आज के लेक्चर में फर्स्ट वी आर गोइंग टू लुक एट सम डेटा सेट्स जो हम क्लास एक्सरसाइजेस में करेंगे, ठीक है। तो आई हैव एक्सट्रैक्टेड बेसिकली थ्री डेटा सेट्स जो कि कैगल से लिए हैं, और वो दे आर गुड प्रॉब्लम्स टू सॉल्व। दे आर नॉट प्रोजेक्ट बेस्ड डेटा सेट्स, क्योंकि उस पर ऑलरेडी, ऑब्वियसली कैगल का मतलब ये है कि ऑलरेडी मैनी पीपल हैव वर्क ऑन दैट। दैट्स व्हाट कैगल मीन्स, राइट? आपको उसकी नोटबुक्स मिल जाएंगी और यू आर गोइंग टू गेट हेल्प फ्रॉम दैट कैगल कम्युनिटी। So that's what we don't want in the project. We can't have that in the project. Okay. So therefore, experimental purposes ke liye, yes, we can have this. So pehla jo data set hai, wo stroke ka hai. So I'm just going to click this, and let me share this with the Zoom guys. Okay. So in this data set, let me just zoom it. So is data set ke andar jo hai na wo it's stroke. We have to figure out ke stroke hua, obviously patients ko stroke hua aur patients ko stroke nahi hua, right? So hamare paas total almost 5100 patients ka record hai. It's pretty simple. So we have the gender, age, then we have the variable hypertension, uska hypertension thi ya nahi thi, we have the heart disease or ever married, theek hai, wo wahan pe ye I mean not everybody gets married in those, aapko pata hi hai hamare mulk ko Allah taala bachaye aise halaat se, hamare yahan to shaadi ho hi jati hai kuch bhi ho, theek hai। एवर मैरिड में यहाँ यस भी मिलेंगे और नो भी मिलेंगे, आप इसकी डिस्ट्रीब्यूशन चेक कर सकते हैं। वर्क टाइप क्या थी इस पेशेंट की, रेजिडेंस टाइप ऑब्वियसली अर्बन एंड रूरल, आई थिंक यहाँ पे सिर्फ दो ही वैल्यूज हैं। एवरेज ग्लूकोज लेवल, फास्टिंग शुगर वगैरह का जो चेक होता है फास्टिंग के साथ, ये आई थिंक ये वही चीज है। बी एम आई क्या था, बॉडी मास इंडेक्स, राइट? बॉडी मास इंडेक्स, तो बॉडी मास इंडेक्स इज अ हेल्थ केयर टर्म, अभी मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन आई थिंक इट मेजर्स के आपका हाइट और वेट, समथिंग लाइक दैट, उसका रेशियो क्या बन रहा है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। स्मोकिंग स्टेटस, ऑब्वियसली स्मोकिंग इज ऑलवेज समथिंग विच नीड्स टू बी कंसिडर्ड इन थिंग्स लाइक कैंसर और लंग प्रॉब्लम्स या ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स, और इस केस में स्ट्रोक में उन्होंने इसको लिया हुआ है जस्ट टू फिगर आउट के भी क्या है। और इसका जो the data set information that we want to find out here, let me just share that. So ID is the unique identifier, gender is male, female, other, you know what does that mean, right? It could be the case also ki kisi ne apna gender nahi bataya for some reason, ya phir you know, neither male nor female. If the patient has hypertension, heart disease, no, yes. Work type kya, children, yani government job, never work, private, self-employed. Children ka mujhe nahi pata ki work type children, what does that mean, children? Housewife? I don't know. Ye sabse bada kaam yahi hai. Sabse bada kaam yahi hai, bachcho ko sambhalna. To isme kadar karni chahiye maao ki. So rural or urban, glucose level, whatever, BMI, formerly smoked, never smoked, smokes currently, unknown, whatever, or stroke agony, theek hai, ye kaggle ka maine ye wo bhi diya hua hai, so you can just go through this, lekin aapko yahan dekhne ki koi zarurat nahi hai kyunki you have to do it yourself. Ab iska jo the background knowledge is obviously something, it's because of the stroke, why do we want to make a predictive problem out of that? Because a stroke is not an ordinary thing. Chahe kisi kisam ka bhi stroke ho, hemorrhage ho, tumor to khair stroke nahi hota, it's a brain hemorrhage or it's some sort of a neural stroke,
तो वी हैव टू फाइंड आउट द रीजन फॉर दैट. ठीक है, तो हमारा जो प्रॉब्लम बनेगा वो यही बनेगा कि आप इसको इस तरह कह लें कि ये मेरे सारे प्रिडिक्टर्स हैं, ऑब्वियसली ऑल ऑफ दीज आर माई प्रिडिक्टर्स, एंड नाउ आई हैव टू फाइंड द रिलेशनशिप बिटवीन दिस एंड दिस यूजिंग मशीन लर्निंग, राइट. तो उसके लिए आई हैव टू इम्प्लीमेंट द मेथडोलॉजी. ठीक है, तो मेथडोलॉजी में क्या क्या चीजें होती हैं वो अब आपको पता ही है, तो उसको अभी हम डिस्कस करते हैं आफ्टर वी सी द डेटा सेट्स. ठीक है जी, तो एक ये डेटा सेट्स है. और हेल्थ केयर के अंदर जो एनालिटिक्स की जो कंट्रीब्यूशंस होती हैं, देर आर सम कंट्रीब्यूशंस विद रिस्पेक्ट टू बिजनेस इंटेलिजेंस. बिजनेस इंटेलिजेंस का मतलब है चार्ट्स, कि जो आप लोग चार्ट्स बनाते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हम आजकल उसका भी कोर्स चल रहा है हमारा, बड़ा इंटरेस्टिंग. अभी मुझे शायद ट्रैवल करना पड़ जाए अगले 2-3 दिन, तो मैंने एक क्लास पहले से ही ले ली जो मेरी कल भी है की क्लास है. उसमें बच्चे ने बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल पूछा कि डेटा वेयर हाउसिंग जो होती है, ये भी हम बना रहे थे बैठ के इसको. ऑल ऑफ यू नो अबाउट डेटा वेयर हाउसिंग, राइट. डेटा वेयर हाउसिंग क्या होती है? तो डेटा वेयर हाउसिंग में आई हैव टू डू अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क. डेटा सेट निकालो, फिर उसकी क्लीनिंग करो, फिर डेटा स्टार स्कीमा बनाओ. ठीक है, ये अभी हम इस पे काफी काम चल रहा है ये. तो यू नीड टू अंडरस्टैंड कि भाई एग्जैक्टली अंदर से क्या कहानी चल रही है. तो वेयर हाउसिंग इज द हार्ड वर्क के एनालिसिस करने की बुनियाद बनाने के लिए हम स्टार स्कीमास बनाते थे. 1990s तक स्टार स्कीमा ही हमारा एनालिसिस होता था. 1990s के बाद हमारे पास BI टूल्स आ गए. अब हुआ ये कि सवाल ये आया था कि ये तो हम इसमें तो सिर्फ एक फाइल इंपोर्ट करके हम एनालिसिस कर रहे हैं, हालांकि वेयर हाउसिंग में हमने ये बात की थी कि भाई ये बनाना पड़ेगा, वो बनाना पड़ेगा, तो ये तो बच्चों वाला काम है, वेयर हाउसिंग की जरूरत क्या है. तो जो वेयर हाउसिंग का जो फैक्ट टेबल होता है, फैक्ट टेबल में सारी डायमेंशंस का डेटा और फैक्ट्स इकट्ठे होते हैं, तो वो इकट्ठा फैक्ट टेबल का डेटा उठा के आप BI में डालते, दैट इज द डिफरेंस. उस फॉर्म में डेटा कभी भी डेटाबेस के अंदर नहीं पड़ा होता, क्योंकि फैक्ट टेबल तो एनालिसिस के लिए आपने बनाया था ना. फैक्ट टेबल जो पूरा लंबा सा बनता है, जिसमें डायमेंशन भी डेटा है और आपकी KPIs भी हैं, डेट्स भी हैं, सब कुछ है, दैट इज डन फॉर एनालिसिस. That is not present as in that form in the RDBMS. तो इसीलिए अगर मैंने BI के through मैंने interesting gauges बनाने हैं, कुछ भी करना है, तो let me just share this with the... मैंने अगर gauges बनाने हैं, कुछ भी करना है, तो मुझे basically क्या करना पड़ेगा कि पहले मुझे star schema बनाना ही पड़ेगा. लिहाजा बड़ी कंपनीज में जो एनालिसिस चलता है, इवन आप लोगों के लिए भी यही है कि ये जो फाइल हम ला रहे हैं, ये जो मैंने आपको फाइल दिखाई थी स्ट्रोक की, दैट इज बेसिकली फैक्ट टेबल फाइल. चलो इस पर डेट नहीं है शायद, लेकिन उस पर डायमेंशनल भी डेटा है, KPI का भी डेटा है. इस फॉर्मेट में इकट्ठे होता नहीं है, इकट्ठा करके दिया जाता है. तो इस केस में फिर ये इसका जवाब था कि अब BI टूल में फायदा ये होता है कि यूजिंग ऑल दीज थिंग्स, कि आपने ये स्टैक बार बना लिया, या तो आपने उसको कॉलम वाइज स्टैक कर दिया, क्लस्टर्ड स्टैक बना लिया, ये सारे आपके स्लाइडर्स हैं जिसके थ्रू आपकी यहाँ पे एनालिसिस वगैरह जो है ना चेंज हो सकते हैं. ठीक है, फिर एक ये रूल बड़ा अच्छा है 100% स्टैक का. इट हेल्प्स यू सी द डिफरेंट कैटेगरीज विद रिस्पेक्ट टू ईच अदर. ठीक है, आपने एरिया चार्ट्स बना लिए, स्टैक्ड एरिया बना लिया, तो देयर आर लॉट्स ऑफ ऑप्शंस हियर. ये मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि जब आप मशीन लर्निंग का आउटपुट देते हैं, तो BI तकरीबन हर कंपनी में हो रही है. अब हर अच्छी कंपनी में, रीजनेबल साइज्ड कंपनी में, कुछ ना कुछ BI का काम हो रहा है, और वो उसमें आगे निकल चुके हैं. मतलब यू डोंट नीड टू टेल देम कि भाई ये BI में इनिशिएटिव में ये होता है, वो ऑलरेडी कर रहे होंगे. आपके जो मशीन लर्निंग के जो इनिशिएटिव्स आएंगे, आंसर्स जो आएंगे, रिजल्ट्स आएंगे, दे ऑल्सो हैव टू बी पुट ऑन द डैशबोर्ड. एक सेकेंड प्लीज सर. हाँ, तो व्हाट आई वाज सेइंग इज के जब आपके पास प्रेडिक्शंस आएंगी, तो यू विल हैव टू पुट योर रिजल्ट्स कपल देम अप विद द BI चार्ट्स. तो BI चार्ट्स के हवाले से आपकी स्टोरी कहाँ बैठ रही है, क्योंकि BI चार्ट्स में आप स्टोरी बनाते हैं. इट्स नॉट समथिंग कि मैंने ये चार्ट, इसमें तो हम बच्चों को चार्ट सिखा रहे हैं तो सारे चार्ट नजर आ रहे हैं, इसमें कुछ रिडंडेंट है,
नहीं है हर चार्ट दिखाने की, तो बच्चों को सिखाने के लिए भी हम सारे चार्ट्स, ये सारे हम रिबन चार्ट हो गया, ठीक है, मतलब ये रिबन चार्ट है, ये आपको पूरी कैटेगरीज का दिखाता है, और वाटरफॉल उसका मजीद ड्रिल डाउन है, फनल भी उसका मजीद ड्रिल डाउन है, ये मतलब ये सारी चीजें उसके साथ साथ आप दिखा सकते हैं। लेकिन अब इसी के साथ आपको अपना प्रिडिक्शन के एनालिसिस को स्टोरी के अंदर डालना होगा, दैट इज द थिंग। तो ये सारी चीजें आपस में इंटरकनेक्टेड है, ये मैं आपको बताना चाह रहा था, ठीक है। तो ये हो गया। अब अगला जो हमारे पास डेटा सेट है वो है प्राइमरीली चर्न का, और चर्न हमारे पास एक अच्छा खासा बड़ा प्रॉब्लम है। ये जरा डेटा सेट बड़ा है, ये आपको अच्छी तरह समझना होगा कि यहाँ पर क्या हो रहा है। लेट मी जस्ट अच्छा, न्यू शेयर जो है वो चैन का है, ये राइट। सो चैन मींस चैन ऑब्वियसली के टेलीकॉम कंपनी छोड़ के, और वो मैंने अभी उनसे रابطہ किया हुआ है हारिस से ना, कि मुझे टेलीकॉम कंपनीज के थ्रू कांटेक्ट करवा दें आप एल्यूमनाई के थ्रू, ताकि हमें चैन का डेटा मिले, प्रोजेक्ट वगैरह पे हम काम कर सकें। बहरहाल अभी उनकी तरफ से कर रहे हैं वो काम, लेट्स सी के कहाँ तक बात जाती है। तो यहाँ पर हमें ये देखना है कि चर्न हुआ या चर्न नहीं हुआ, तो वी हैव टू प्रेडिक्ट बेसिकली कि किस किस्म के लोग चर्न करते हैं, किस किस्म के लोग चर्न नहीं करते, दैट्स व्हाट वी हैव टू लर्न। और जो हमारे पास वेरिएबल्स हैं वो कौन से हैं, डिपेंडेंट्स थे या नहीं थे, पार्टनर, पार्टनर कुड मीन वाइफ और यू नो जिस तरह उनकी जिंदगियां गुजरती हैं, टेन्योर का मुझे नहीं पता, टेन्योर व्हाट इज टेन्योर, अच्छा हाँ डेटा सेट इंफॉर्मेशन हमारे पास है, लेट्स लेट्स चेक दैट फर्स्ट। हाँ हाउ मेनी मंथ्स, ठीक है सही है। तो जेंडर हो गया, सीनियर सिटीजन इज अ बुलियन वेरिएबल, तो वी आर गोना सी थ्री और फोर टाइप्स ऑफ वेरिएबल्स इन द डेटा सेट्स। एक तो हम देखेंगे बुलियन, लेकिन बुलियन की पाइथन में डेटा टाइप होती है, बट पाइथन डिफॉल्ट कभी बुलियन नहीं जाएगा, डिफॉल्ट या तो वो इंटीजर फेंकेगा या फ्लोट फेंकेगा या ऑब्जेक्ट फेंकेगा, डेट को भी वो ऑब्जेक्ट ही लेता है, वो आपको खुद ही टाइप कास्ट करना पड़ता है, आमतौर पे तो ये होता है, ठीक है। तो आपको फिर देखना पड़ेगा कि डू यू एक्चुअली नीड टू हैव अ बुलियन टाइप और नॉट, या 10 से गुजारा हो जाएगा। पार्टनर इज द क्लाइंट मैरिड, येस और नो। टेन्योर कितने महीने से अभी आपके साथ वो है, फोन सर्विस टेलीफोन सर्विस उसने फिक्स लाइन ली हुई है या नहीं, डज ही और शी हैव मल्टीपल लाइन्स, या फोन सर्विस है ही नहीं, ये सारे कैटेगोरिकल हैं। इंटरनेट सर्विस, अब ये देखें ये जो वेरिएबल्स है ना प्रिडिक्टर्स, ये वो चीजें हैं जो हम समझते हैं कि बैकग्राउंड नॉलेज के तहत हम समझते हैं कि इनका ताल्लुक चर्न से हो सकता है, इट्स नॉट नेसेसरी कि ये हो, लेकिन लेट्स अज्यूम के डेटाबेस में ये सारे यही थे मेरे पास जिनका पोटेंशियली मेरे बैकग्राउंड नॉलेज में मुझे पता चला कि इनका ताल्लुक हो सकता है, तो मैंने निकलवा लिए। अब किसी ने निकलवा के कैगल पे डाले हैं, ये रिलेशनल डेटा सेट थोड़ी है, ये तो निकलवा के आपको दिए गए हैं, भाई ये सॉल्व कर लो बैकग्राउंड नॉलेज, तो ये आधा काम आपका हो चुका है, आपने सिर्फ इसमें मशीन लर्निंग करनी है, ठीक है। ऑनलाइन सिक्योरिटी उसने ली है कि नहीं, ऑनलाइन बैकअप वो करवाता है कि नहीं, अपने डेटा का इक्विपमेंट की इंश्योरेंस उसकी डिवाइस की है या नहीं, टेक सपोर्ट उसने ली हुई है या नहीं, स्ट्रीमिंग टीवी स्ट्रीमिंग मूवीज, कॉन्ट्रैक्ट कितने साल का, बाहर के मुल्कों में ये भी चक्कर चल रहा होता है ना, हमारे यहाँ तो कोई मेरे ख्याल में ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट का चक्कर नहीं है। पेपरलेस बिलिंग, पेमेंट मेथड, मंथली चार्जेस, पेमेंट मेथड में क्या है, इलेक्ट्रॉनिक चेक, मेल, बैंक ट्रांसफर, क्रेडिट कार्ड, ठीक है। टोटल चार्जेस, अभी तक क्लाइंट हमें कितना सर्विसेज के लिए पैसे दे चुका है, और असल में उन्होंने दोनों चीजों को रिकॉर्ड किया होगा तो उन्होंने दोनों डाल दिए, इस तरह का कोई चक्कर होगा पता नहीं होता। अब ये वो चीज है जो आप अपने एनालिसिस के ऊपर रैंगलिंग करके पता चला सकते हैं कि भाई ये कितना फायदेमंद है कितना फायदेमंद नहीं है, वो एक अलग चीज है, ठीक है। और फिर आखिर में ये कि वेदर देयर वाज अ चर्न अराउंड, अच्छा ये ऑनलाइन में कौन कौन बैठे हुए अभी, तो काफी सारे माशाल्लाह यार,
हाँ, वो तो मुझे पता चल गया अब तो। दोबारा ये इन्होंने Zosimov ने अपलोड किया हुआ है और इसमें आप देख सकते हैं, तो दैट्स द प्रॉब्लम दैट वी हैव टू सॉल्व। तो ये अगर आप इसको इफ यू लुक एट दिस, यू कैन सी सम ऑब्वियसली सम कैटेगोरिकल वेरिएबल्स, देयर इज अ बुलियन वेरिएबल। इन सब को भी मैं आई कांट कन्वर्ट देम टू कैटेगरीज क्योंकि बुलियन नहीं है, क्योंकि इसके अंदर तीन है। बुलियन तो यस नो होता है या वन जीरो होता है, जो भी है। तो लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ कैटेगरीज, और ये अब उसकी टोटल पेमेंट आई थिंक ये डॉलर्स में ही होगी। अभी तक क्लाइंट कितना दे चुका है, तो रैंगलिंग के थ्रू आप बहुत सारी चीजें मालूम कर सकते हैं, लिटरली हकीकत में बहुत ज्यादा इसमें आप कर सकते हैं। बहरहाल ये आपका ये दूसरा डेटा सेट हो गया, और जो आपका तीसरा डेटा सेट है वो प्राइमरीली वो थोड़ा सा मुश्किल है, बैंकरप्टसी। खुलने में भी असल में दो दो तरफ कहानी चल रही है ना ये, ठीक है। ये डेट है ना, राइट। सो अब ये लेट्स लुक एट द बैकग्राउंड नॉलेज अबाउट दैट। सो देर आर मेनी वेरिएबल्स हेयर, लेट्स से कितने वेरिएबल्स हैं, माय गॉड आई हैव 95 वेरिएबल्स। इट्स अ वेरी डिफरेंट टाइप ऑफ डेटा सेट, और एक बंदा या एक कंपनी बैंकरप्ट हुआ या नहीं हुआ, इस चीज से हमने वो उसका अंदाजा लगाना है कि एक बंदा या कंपनी बैंकरप्ट हुआ या नहीं हुआ। That's what we have to determine. ठीक है? So, अब इसमें अगर आप variables के नाम देखें, तो you can see के all of them are basically numbers. लेकिन ये एक variable है जो थोड़ा सा मुझे different लग रहा है, research and development expense rate. This one. तो ये थोड़ा सा मुझे अजीब सा लग रहा है, क्योंकि बाकी जो numbers हैं वो I don't know कि ये डेटा उन्होंने स्टैंडर्ड स्केलर किया हुआ है रेशोज। हाँ, रेशोज तो हैं, असल में हमारे पास बैकग्राउंड नॉलेज नहीं है ना, उसका भी देखते हैं। फाइनेंशियल रेशोज, अहमद रजा कह रहे हैं फाइनेंशियल रेशोज, आई थिंक दैट्स प्रॉब्ली करेक्ट। वी हैव दीज वेरिएबल्स, तो इन वेरिएबल्स क्योंकि उसमें लिस्ट नहीं लिखी। ओ माई गॉड, ROAC before interest and depreciation before interest, before interest and मुझे लग रहा है कि आप लोगों का पूरा हफ्ता बहुत बिजी गुजरेगा, क्योंकि मसला ये था कि रैंगलिंग किए बगैर जो है ना वो मशीन लर्निंग पे जाना जो है ना वो एक बहुत ही बड़ी गलती है, बहुत बड़ी गलती है रैंगलिंग किए बगैर चले जाएं। तो रैंगलिंग आप लोगों से करवानी है, वो अब आपको एक्सरसाइज इन दो, एक की तो मैंने भी मुकम्मल नहीं की, KNN का कर तो लिया, मैं दिखा देता हूँ अभी आपको ट्रैंगलिंग, मैंने भी उसकी मुकम्मल नहीं की, वो आप लोग कर सकते हैं। मेरे पास असल में मैं चाह रहा था कि आपको KNN तक डाल दूँ, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेट आई डोंट नो कि इसके अंदर इन्होंने हाँ ये सब दिया हुआ है ना, ठीक है। मैं अभी दिखाता हूँ आपको डेफिनेशन। My God, because you need to predict के अब इस डेटा सेट पे ना मशीन लर्निंग का सही मजा आएगा करने में। रोज कितनी है इसकी, let's say के I did not see those, reasonable है 5,000 के करीब रोज अगर आप ट्रेनिंग में डाल दें तो ठीक है, बहुत ज्यादा नहीं है, 10,000 होती तो अच्छा होता। लेकिन आप ये देख रहे हैं कि ये जो कॉलम है ना, ये it is not scaled, आपको उसको स्केलिंग करनी पड़ेगी ताकि होमोजीनियस इनपुट्स आ जाएं। लेकिन इसका भी ताल्लुक इससे होगा कि कोरिलेशन इसकी बनती है कि नहीं बनती। इसमें हमें पहले कोरिलेशन हीट मैप बना के देखना पड़ेगा, और अगर आप क्या, क्योंकि इस केस में 90-95 प्रेडिक्टर्स के ऊपर तो इट्स
it's not logical to take them all off into account, even agar aap boosting kar rahe hain. Does not seem to make sense. तो बेहतर ये होगा कि पहले हम correlation matrix इस केस में तो बना लें, उसकी उससे correlation देख लें अपने लेवल के साथ, और जो हम बिल्कुल ही नकारा किस्म के उनको तो खड़े खड़े आउट कर दें, 25-30 तो इसी तरह निकाल दें. उसके बाद फिर हम फीचर सिलेक्शन के भी कर सकते हैं, या अगर आप कहें कि नहीं मुझे नहीं करना मैं, तो बाद में जब हम फीचर सिलेक्शन टेक्निक्स करेंगे जो ऑटोमेटेड हमें मौजूद हैं, आप उनका भी सहारा ले सकते हैं. लेकिन लॉजिकली तो हमें कुछ निकालना चाहिए ना खुद ब खुद, कंप्यूटर हर चीज कंप्यूटर पे तो नहीं छोड़े ना. अभी तो ये पहले तो हम इन चीजों का मतलब तो समझें कि जैसे कैश फ्लो वगैरह कितना इंपॉर्टेंट है. कुछ वेरिएबल्स ऐसे होंगे जो हम देखते कह देंगे कि नहीं यार ये जरूरी नहीं है. अब जैसे ए और बी का क्या फर्क है, ए बी सी, ये मुझे समझ नहीं आ रहा. सी ए बी अच्छा नहीं यहाँ पढ़ लेते हैं, ये तो यहाँ पे दिया. अच्छा चैट पे कौन, देखिए नसीर इस तरह का कोई वेरिएबल नहीं होता. इस तरह के जो वेरिएबल्स हैं वो आप बीआई में क्रिएट करते हैं. जैसे आपके पास अगर जीएम, आपके पास जीएम आरओआई दिया हुआ है और आपके पास सेल्स दी हैं, क्वांटिटी दी हुई है, टैक्स दिया हुआ है, तो उन सबको इस्तेमाल करके आप एक नया वेरिएबल बीआई टूल में बना सकते हैं और आप उसको मॉनिटर कर सकते हैं. लेकिन इस तरह का काम आमतौर पर मशीन लर्निंग के अंदर होता नहीं है, ये बीआई टूल्स में ही काम किया जाता है इस तरह का ना. तो ऐसा होगा नहीं कभी भी कि कोई डेटा साइंटिस्ट, ये तो खैर हमें डेटा दिया जा रहा है, लेकिन अगर आप भी डेटा अपना जमा करते हैं मशीन लर्निंग के लिए, तो आप कभी भी वो इस तरह के वेरिएबल को आप इकट्ठा नहीं लेंगे जिसका ताल्लुक पिछले 3-4 वेरिएबल से हो. जैसे अगर मैं कहता हूँ कॉलम सी इक्वल्स टू कॉलम ए प्लस कॉलम बी, तो मैं कॉलम ए और कॉलम बी डिलीट कर दूंगा, फिर मुझे क्या जरूरत है, मेरे लिए सी ज्यादा जरूरी चीज आ गई ना. अगर मैंने ए और बी को अलग रखना है तो फिर मुझे सी के करने की क्या जरूरत है. और अगर ए और बी सी का ही मेन कंपोनेंट बनते हैं तो मैं सी को एनालाइज करूंगा, ए भी डिलीट कर दूंगा कॉलम. तो इस तरह के चांसेस कम होते हैं. अब आप खुद यहाँ पे देख लें कि यहाँ पर कोई भी ऐसी चीज नहीं है, मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसी चीज होगी कि जिसमें वार पिछले 2-3 कॉलम्स के ऊपर कोई रेशियो निकाली गई हो या कोई टोटल निकाला गया हो. अगर हो रहा है तो फिर हमें बैकग्राउंड नॉलेज चाहिए, जो कि अभी मेरे पास भी नहीं है. ये बहुत ही अजीब वगरीब किस्म का डेटा सेट है, लेकिन ये मैं इसलिए करना चाह रहा हूँ ताकि हमारी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाए इस तरह के सिनेरियो की डिफरेंट उसके ऊपर. तो दोज ऑफ यू आर वर्किंग इन बैंक्स और फाइनेंशियल कंपनीज, उनके लिए ये चीज़ समझना मेरे ख्याल में ज़्यादा आसान होगी. और मुझ जैसे नकारा जो है फाइनेंस में, वो बेचारे बैठे रहेंगे, हफ्ता पढ़ते रहेंगे बैठ के. ठीक है हाँ मैं हाँ, their data were collected from Taiwan Economic Journal for the year 10 साल. Company bankruptcy was defined. यार मैं क्या कर रहा हूँ यार. Company bankruptcy was defined based on the business regulations of the Taiwan Stock Exchange. ये मतलब ये अब आपके सामने ही है. Updated column by this. Return on total C, return on total A, return on total B. अब ये क्या चीज होती है ये फिर आपको इसका अच्छा खासा आपको पढ़ के इसको चीजें करनी पड़ेंगी. आप इसको समझेंगे कि फजूल है, लेकिन इसको इस तरह ना समझिएगा. मशीन लर्निंग में यही होता है कि आपको यू नीड टू गेट द नॉलेज. ऑपरेटिंग ग्रॉस मार्जिन, ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेट, प्री टैक्स नेट इंटरेस्ट रेट, नॉन इंडस्ट्री, क्योंकि आपने बैंकरप्टसी प्रेडिक्ट करनी है ना. कोई आसान काम तो नहीं है. आप किसी कंपनी को कहें कि भाई तुम अगले 2 महीने में जा रही हो हाथ से, तो उसकी बुनियाद क्या है, 100 वेरिएबल्स हैं ताकि कोई कसर बाकी ना रहे. ठीक है ना, ये चक्कर है. जहां पे इंटरेस्ट होगा वो हमारे लिए तो बैंकरप्ट है वैसे ही, जहां पे सूद होगा वो तो लेबल है ना, वही तो प्रेडिक्ट करना है. बाकी सारे आपके X1 से लेके X1 से लेके 95 वेरिएबल्स हैं उसके अलावा. ठीक है, ये सारे आपके प्रिडिक्टर्स हैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स. और जो बैंकरप्सी है दैट्स व्हाट यू हैव टू प्रिडिक्ट. तो आपको बेसिकली हर प्रिडिक्टर का वाई के साथ कोरिलेशन निकालना होगा. अब वाई जो है ना वो मेरे पास 1 और 0 है, इट्स नॉट अ नंबर. तो 1 और 0 के साथ चल जाएगा कोरिलेशन, मेरे ख्याल में निकाल सकते हैं.
आपको कोरिलेशन हीट मैप बना के देखना पड़ेगा। ज्यादा हो सकता है कि आप इसको बूलियन में कन्वर्ट कर दें, डॉट एज टाइप बूल करके, और फिर उसके बाद फिर वो कोर डॉट हीट मैप, बस खत्म। मुझे इसका इलम नहीं है, इंटीजर पे बात देख लीजिएगा जैसा हो। तो दैट्स व्हाट वी हैव टू सी। अब ये सारे ऑपरेटिंग प्रॉफिट और टैक्स, टोटल टेस्ट और माय गॉड यार, टर्नओवर रेट, फिक्स्ड नेटवर्थ, रेवेन्यू पर पर्सन, वी कांट कीप ट्रैक ऑफ दीज, हमारे बस की बात नहीं है। ये हो सकता है कि आप में से जिसका फाइनेंशियल बैकग्राउंड है वो हमें इन वेरिएबल्स को किसी कैटेगरी में डिफाइन करके दे दे कि ये 10 वेरिएबल इस चीज से रिलेटेड है, ये 15 वेरिएबल इस चीज से रिलेटेड है। जैसे कुछ इंटरेस्ट के वेरिएबल्स हैं, कुछ टैक्स के हैं, कुछ रेवेन्यू के हैं, व्हाटएवर। अब देखें ना, डिग्री ऑफ फाइनेंशियल लेवरेज, अब ये क्या चीज है, खैर ये तो आप लोग असाइनमेंट में देख लेंगे ना, चलो क्या ख्याल है। अच्छा सोर्स ये है, ये सोर्स है इसकी, ये आपका यूसीआई का पे ये डेटा सेट पड़ा हुआ है, और इसके आपको वो भी मिल जाएंगे, क्या कहते हैं आपको, इसके मॉडल्स वगैरह। आपको रैंगलिंग की फाइलें नहीं मिलेंगी, रैंगलिंग नहीं मिलेगी आपको, रैंगलिंग बहुत मुश्किल है, रैंगलिंग आप खुद करें, और इसको रैंगल करने में आपको मेरा ख्याल में 2 हफ्ते लग जाएंगे अगर आप अपने काम के साथ साथ चलाएं इस काम। इसकी असाइनमेंट तो मैं दूंगा, इसको तो करना है ही, ऐसी बात है, मैं आपको गाइड कर देता हूँ कि एग्जैक्टली किस तरह करें। ठीक है जी, ये हमारे पास वी हैव दीज 3 डेटा सेट जो कि जिसके ऊपर हमें काम करना है। अच्छा अब हम आ जाते हैं KNN के मामले के ऊपर। इस पे मैंने कल 3-4 घंटे लगाए हैं, बीच में मैं कंफ्यूज भी हो गया क्योंकि मेरी पाइथन इतनी अच्छी नहीं है, बहरहाल तो काम अभी भी मुकम्मल नहीं है, कुछ चीज़ें हैं कुछ चीज़ें नहीं है। बहरहाल ये हेल्थ का डेटा सेट है, उसको आप रीड करेंगे, उसके पहले एड देखेंगे, टाइप्स वगैरह देखेंगे। अच्छा वो उसने नहीं किया है तो उसको भी मैं अलग से देख लेता हूँ। तो वी जस्ट इम्पोर्टेड दिस डेटा सेट, हेड 5 है, तो इट्स कमिंग इन वन स्क्रीन, ये हमारे सामने हमने देख लिया था। तो अब आप टाइप्स इसकी देख ले, इतने ये इंस्टेंसेस है, शेप है इसकी, उसने इसको उसने इंटीजर दिया हुआ है, और एज, ग्लूकोज लेवल और BMI, ये सारे हमारे इंटीजर्स थे, उसको उसने फ्लोट दे दिया है, दैट सीम्स फाइन। और हाइपरटेंशन, हार्ट डिजीज, ये दोनों हमारे क्या थे, बूलियन थे, लेकिन उसने बूलियन को बाय डिफॉल्ट इंटीजर दिया, ये भी बूलियन था। स्ट्रोक, उसको भी उसने इंटीजर दिया, तो वी हैव टू सी के इंटीजर से काम चल जाएगा कि नहीं चलेगा, वो हमें देखना पड़ेगा। ठीक है, हाँ आप बना सकते हैं, लेकिन मुझे ये नहीं पता कि बूलियन बनाने से उसकी प्रोसेसिंग पे क्या फर्क पड़ेगा। आई हैव नॉट सीन इट इन ब्लॉग्स, मैंने इतना होते देखा नहीं है कि... हाँ इस केस में हाँ यस नो भी कर सकते हैं और 1-0 भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने बोलियन पे कास्ट होते हुए बहुत ही कम इंस्टेंसेस देखे हैं मशीन लर्निंग की ब्लॉग्स के अंदर। आई डो नॉट थिंक सो के वी नीड टू कास्ट टू बोलियन, 1-0 इज फाइन, और लेबल के लिए तो यस नो भी चलता है क्योंकि लेबल तो अलग प्रोसेस होगा मशीन लर्निंग में, ठीक है ना। तो बहरहाल ये है, और बाकी उसने ऑब्जेक्ट लिए हैं, तो ये आपका वो है। तो लेट्स सी के इसमें पहले क्या है। तो 201 जो है हमारे पास क्या है, BMI हमारी मिसिंग वैल्यूज हैं। तो पहले हम इसका निकालते हैं कि टोटल पे कितना आ रहा है रोज के हिसाब से, ठीक है। तो ये तकरीबन 4% है, तो इट्स लेस देन 5%, आई कैन फील कॉन्फिडेंट अबाउट दैट। तो अब ये एक छोटा सा फंक्शन बनाया था बेसिकली आप लोगों ने इसका एक ना, अब आप लोगों का काम ये है कि आप लोगों ने अब यू हैव टू स्टार्ट मेकिंग अ टेम्पलेट बेसिकली। अब जो काम आ रहा है ना वो ये है कि आप लोगों ने रैंगलिंग का और मशीन लर्निंग का हर बच्चे ने अपना अलग एक टेम्पलेट बनाना है, एंड टेम्पलेट मीन्स यू हैव टू मेक फंक्शंस जिनको आप कॉल करके आराम से, जब आप टेम्पलेट बना लेंगे, अब ये 3 डेटा सेट्स की ऊपर हार्ड वर्क करके आपका टेम्पलेट परफेक्ट हो जाना चाहिए।
अब जब आपको फाइनल एग्जाम के लिए मैं कोई डेटा सेट दूँ या प्रोजेक्ट में जैसे आप लोग करेंगे तो फिर आप टेम्पलेट इस्तेमाल करेंगे, बार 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 शुरू से ऊपर से थोड़ी काम करेंगे, क्या ख्याल है? तो मैंने अभी तक अनफॉर्चुनेटली बिजी स्केड्यूल की वजह से मैंने अपना कोई टेम्पलेट बनाने का मुझे टाइम नहीं होना, मेरी बड़ी जाती ख्वाहिश है कि मैं कर सकूँ, लेकिन अब वो काम आपसे करवाऊंगा फिर मैं उसको इस्तेमाल करूंगा, ठीक है? जिसका सबसे अच्छा होगा मैं ले लूंगा, या टॉप थ्री बेस्ट के चीजों को कंबाइन करके अपना बना लूंगा, मेरी मजबूरी है, ठीक? लेकिन दिस इज माई आइडिया के देन दैट्स बेसिकली अ प्रोडक्ट। जब भी आपको कोई रैंगलिंग का काम मिले, मशीन लर्निंग का काम मिले, तो आपके पास टेम्पलेट बना हुआ है किस तरह करना है, क्या करना है। तो बहरहाल इसमें जो पैंडास का जो टिपिकली हम डेटा फ्रेम इंपोर्ट करते हैं, और डेटा फ्रेम की जो एक एक दिस होल इज अ डेटा फ्रेम, डेटा फ्रेम इज अ डेटा टाइप इन पाइथन, और एक एक कॉलम जो है ना वो एक सीरीज होता है, पैंडास डॉट सीरीज, पैंडास डॉट कोर डॉट सीरीज डॉट सीरीज, तो सीरीज डेटा है डेटा टाइप, ठीक है? तो अगर आपने ये कॉलम अलग करना है पैंडास में तो सीरीज डेटा टाइप पे आएगा, डॉट लिस्ट कर देंगे तो लिस्ट बन जाएगा वो, और एनपी डॉट टू एरे करेंगे तो नंपाई का एरे बन जाएगा, पास फंक्शंस को नंपाई एरे चाहिए होता है इनपुट के ऊपर, तो ये कहानी बीच में टक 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 आपको करनी पड़ेगी। बहरहाल तो ये इनपुट पे कॉलम लेगा, उसको पहले हिस्टोग्राम बनाएगा, फिर उसको डिस्क्राइब करेगा, जो उसका वो है क्या कहते हैं, डिस्क्राइब से तो पता ही ना आपको क्या हो रहा है, नहीं नो, ठीक है? और उसका क्यू क्यू प्लॉट बनाएगा और फिर उसको शो करेगा, और फिर मैंने एंडरसन डाला। अच्छा, एंडरसन अनफॉर्चुनेटली इस डेटा सेट के ऊपर हमेशा ही कह रहा है कि भाई इट्स नॉट नॉर्मल, एंडरसन टेस्ट इज मोर रोबस्ट एंड कॉम्प्लिकेटेड एंड इट्स वेरी हाई स्टैंडर्ड्स है उसके, आप ये समझ लें हाई स्टेटस टेस्ट है, लेकिन आप अपना भी फैसला कर सकते हैं, जरूरी नहीं कि आप एंडरसन की बात माने। तो बहरहाल ये एक आपका फंक्शन है, तो ये हम कर चुके हैं ना एंडरसन टेस्ट, नॉर्मैलिटी टेस्टिंग जो थी वो चार पांच टेस्ट किए थे ना, तो उसमें से एंडरसन टेस्ट असल में मुख्तलिफ सिग्निफिकेंट वैल्यूज के ऊपर आपको निकाल के देता है कि वो आ रहा है कि नहीं आ रहा, 5% 7% 10% 12% 15% 18% 20%। हम तो 10 पे बार लगा देते हैं ना, लेकिन वो आगे भी जाके बताता है तो उस पर भी, और सबको फिर इकट्ठे कंपेयर करके बता, अभी देख लेंगे इसको। तो मैं अच्छा सॉरी, मैंने इसको वो नहीं किया, ठीक है? तो डिस्क्राइब जब मैं करता हूँ इसको, अब ये देखें, ये मैंने दिया ना, दिस इज अ सीरीज, ये सीरीज है, राइट? हाँ भाई, ऑनलाइन वाले मौजूद है या गायब है? यस मौजूद सर, मौजूद माशाल्लाह, आज देखें। अच्छा नफीसा, आपकी तो अभी मीटिंग थी, घर से ही है? तलाल, तलाल आपने तो आना था उसके लिए, प्रोजेक्ट के लिए। अच्छा चले, कोई नहीं यार, डिस्कशन कर लेंगे प्रोजेक्ट की। और हाँ, ये भूल गया भाई, प्रोजेक्ट की किस किस ने अपडेट अभी तक, सिर्फ डॉक्टर वलीउल्लाह ने किया था और दो तीन और लोग थे भाई। प्रोजेक्ट के डेटा सेट देखना शुरू कर दें, बाद में फिर जो है ना वो टाइम हमारे पास कम बचेगा, मार्च के एंड तक सब सब लोग अपने डेटा सेट्स का बंदोबस्त कर लें। नफीसा साहब आपका तो वो होगा, उसका डेटा सेट जो अभी तब्बा वालों का आएगा, ठीक है? मे भी मैं किसी और को भी दे दूं, वो इंशाल्लाह आ जाएगा मार्च के एंड तक, उसका कोई मसला नहीं है, वो हम काम करें। वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड डेटा सेट है, उसमें तकरीबन हमारे पास 100 के करीब वेरिएबल्स हैं, प्रेडिक्टर्स, तो मे बी विल हैव टू ब्रेक दैट अप इनटू टू और थ्री, बिटवीन टू और थ्री पीपल, ये भी हो सकता है, वो जब आएगा तो देखेंगे। सही है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या पता चला कि मीन कितना है, बीएमआई का 29 है, और परसेंटाइल्स भी है, बॉक्स प्लॉट मैंने बनाया नहीं, लेकिन हिस्टोग्राम में आप देख रहे हैं कि स्क्यू आ रहा है, क्योंकि मैक्सिमम वैल्यू तकरीबन 100 के करीब है, तो इट सीम्स प्रीटी नॉर्मल टू मी, जिस तरह से आमतौर पे होता है, कोई इतना क्यू क्यू प्लॉट भी ठीक है, अच्छी काफी अच्छा खासा है, ठीक है? लेकिन एंडरसन जो है ना वो अपना थोड़ा सा आउटपुट एनएएन वो कर रहा है, और डेटा डज नॉट लुक नॉर्मल, डेटा डज नॉट लुक नॉर्मल, ब्ला ब्ला ब्ला, डज नॉट लुक नॉर्मल। तो अब ये एंडरसन के मुताबिक तो ये नॉर्मल नहीं है,
ठीक है, लेकिन मैंने आपको बताया ना कि एंडरसन की स्टेटस बहुत हाई है, तो इस वजह से ये आई विल रिजेक्ट दिस और मैं आई कैन पुट सम अदर टेस्ट। ये आपके अपने डिस्क्रिप्शन के ऊपर है कि आप कौन सा करते हैं क्या करते हैं। अच्छा, मैंने जो ये तो हमने देखा था मिसिंग वैल्यूज इस्तेमाल करते हैं जी एयर। हाँ अहमद, मुझे पता है, मालूम है यार, आपका तो पता है। आप नहीं चला या हो रहे, ठीक है। अच्छा तो इंटरपोलेशन मीन से भी रिप्लेस कर सकते हैं, क्योंकि खैर मीन से तो पता नहीं, थोड़ा सा स्क्यू तो ज्यादा है, मीन से तो मुझे कंफर्ट नहीं होगा। मीडियन से आप कह लें तो ठीक है। बॉक्स प्लॉट मैंने बनाया नहीं, बॉक्स प्लॉट आप लोग बना लें, ठीक है। तो मैंने तो कहा इंटरपोलेशन से कर दो, और उसका फॉरवर्ड इंटरपोलेशन जो हमने पढ़ा था उससे कर दिया, और फिर BMI ड्रॉप कर दिया क्योंकि मैंने नया कॉलम बना लिया, न्यू BMI, और ID भी मैंने ड्रॉप कर दी क्योंकि ID, आई डोंट नीड ID इन माय, तो इसको मैं एग्जीक्यूट कर देते हैं। अब न्यू BMI का जब आप एनालिसिस करते हैं तो ये क्या है, 490। अच्छा वो मिसिंग वैल्यूज थी ना उसमें, अब ये काउंट पूरा आ गया, सारा उसने फिल कर दिए, सारे 5110 आ गए। और मीन आप देखें 28.9 और 28.9, बहुत फर्क नहीं आया, हालांकि 4% वैल्यूज हैं, और बाकी आप देर इज नॉट टू मच डिफरेंस, तो शेप से पता चल सकता है। और ये चीज थोड़ी सी मजीद मेरे ख्याल में बेहतर हो गई है, लेकिन एंडरसन जो है वो अभी तक उसके नजदीक ये चीज वो है नहीं, मे बी वी आर डूइंग समथिंग रॉन्ग। अच्छा एक चीज है कि यहाँ पर आउटपुट 32 आ रही है, लेकिन यहाँ पर एंडरसन की आउटपुट नैन थी, वो नैन इसलिए थी क्योंकि उसमें मिसिंग वैल्यूज थी, तो ये इतना रिलायबल टेस्ट नहीं था, लेकिन मिसिंग वैल्यूज करने के बाद भी उसके लिए वो नॉर्मल नहीं है, ये थोड़ा सा इशू है। तो आप एंडरसन के साथ, इसका मतलब है हमें कोई दूसरा टेस्ट भी डाल के रैंगलिंग में देखना चाहिए, और बॉक्स प्लॉट भी बना के देखना चाहिए, बॉक्स प्लॉट से असल शेप पता चलेगी ना कि कितना बुरा है कितना अच्छा है। तो मेरे लिए तो अभी ये सही है, थोड़ा क्यूटोसिस ज्यादा है, और क्यूटोसिस मैंने प्रिंट नहीं किया, आप चाहें तो आप प्रिंट कर सकते हैं, जितना उसको अच्छा करेंगे उतना बेहतर होगा, ठीक है। अब मैं इसको स्ट्रोक DF को वो करता हूँ डिस्क्राइब, अब मुझे इनका पता चल जाता है। अब हाइपरटेंशन और हार्ट डिजीज तो मुझे पता है बूलियन है, चूंकि उसने उसको इंटीजर दिया हुआ है तो लिहाजा उसने उसको डिस्क्राइब में डाल दिया, लेकिन आई डोंट नीड टू, ये तो इट डज नॉट मेक सेंस। 0 1 से मैं क्या फ्रीक्वेंसी काउंट कर लें आप इसकी, 0 कितनी था 1 कितनी, वो भी मैंने नहीं किया, वो भी करना है, ठीक है। आप लोगों को मैं कहूंगा कि वो भी कर लें। बहरहाल तो एज, ग्लूकोज लेवल और न्यू BMI, ये मेरे काम की चीजें हैं जो कि सही इंटीजर्स हैं। तो इसको मैं लेट लेट मी जस्ट मैं इसको कर देता हूँ। अब इसमें आप एक फंक्शन लिख सकते हैं कि जितने भी इंटीजर हैं आप उनका ये इसके लिए फंक्शन कॉल कर लो, ठीक है। अभी तो मैं वो नहीं कर रहा हूँ, ये दोनों के लिए हम कर देते हैं इसको, एज हो गया और एवरेज ग्लूकोज लेवल, ठीक है, ये आ गया। अच्छा अब तो इसको लेट अस डू दिस, तो पहले एज का आ जाएगा, एवरेज एज कितनी है, अराउंड 44, सो एवरेज एज इज 44, दैट्स क्वाइट अ लॉट, ठीक है। तो ठीक है, वो एक है 82, मैक्सिमम 82 है, तो इसका मतलब ये कि ज्यादातर लोग 40-80 के दरमियान, एंड यू कैन सी के दिस इज हाईली नॉन नॉर्मल बिहेवियर। अब हम इसके साथ क्या करें क्या नहीं करें, तो आई डोंट नो, लेट्स लेट्स सी द अदर प्लॉट्स। तो इट डस शो के नॉर्मलाइज किसी तरह इसको आप कह सकते हैं, क्योंकि प्लॉट थोड़ा बेहतर है, और अगेन एंडरसन ने इसको कर दिया है, दिस डज नॉट सीम नॉर्मल, आई डो नॉट नो कि वाई दिस इज हैपनिंग लाइक दिस, बट इट शुड नॉट बी दिस वे, मे बी वी नीड टू सैम्पल, अगर आप चाहें तो आप सैम्पल दोबारा कर लें ताकि शेप थोड़ी सी और नॉर्मल हो जाए, एटलीस्ट थोड़ा कर्व तो नीचे बैठे, अभी तो ये ऊपर इस लाइक आपने किसी को टोपी डाल दी ऊपर ना, उस तरह का लग रहा है। तो मिनिमम एज बहुत ज्यादा छोटी है। हाँ, मिनिमम एज भी कम है, और मिनिमम एज 0.08, दैट्स डेफिनेटली एन एरर यार, हाउ कैन आई हैव 0., हाँ ये तो नहीं,
नहीं 0.08 ईयर्स, दैट मींस के कोई बच्चे को भी स्ट्रोक तो हो सकता है. 0.08 ईयर्स है ना, 0.08 ईयर्स कितने बनेंगे, 10 महीने. 10 महीने का बच्चा होगा, उसको स्ट्रोक तो हो सकता है. लेट मी सर्च दैट यार. Here we go. Let's see कि ये है children. नहीं, female को stroke हुआ है. She is नहीं, वो तो है hypertension नहीं है, ये नहीं है children urban. ये उनका glucose level था जो कि normal है. I think yeah. तो it's a female. Probably a child, I don't know. So ye 0.08 does not mean an error in this case. ठीक है. Sorry, आप लोगों ने online बनाओ, मैंने वो मैं आपको दिखा देता हूँ. ये row निकली है इसकी 0.08 की, तो that's a female kid less than 1 year old जिसको stroke हुआ है और उसकी sugar 140 है यार, बहुत ज़्यादा है. बहरहाल I don't know, इस तरह के outliers अगर हैं तो you have to remove them. बिकॉज ये हमारी मशीन लर्निंग को खराब करेंगे, इसमें तो कोई शक है नहीं. KNN में शायद ना करें, क्योंकि KNN जो है वो आपको पता है KNN कोई मॉडलिंग तो करता नहीं है, वो तो सिर्फ डिस्टेंसेस कंपेयर करता है. तो KNN को इतना फर्क नहीं पड़ता कि थोड़ा सा पॉइंट बहुत दूर है तो वो उसको दूर में एवरेज लेगा, तो वो दूर पॉइंट आएगा ही नहीं उसके अंदर. ठीक है ना, अनलेस कि वो पॉइंट खुद ही आउटलायर हो जो टेस्ट हो रहा है, तो फिर तो गड़बड़ हो जाएगी. लेकिन अगर वो नॉर्मल बिहेवियर पे चलेगा तो आउटलायर से KNN को एक आउटलायर से कोई इतना खास फर्क नहीं पड़ना चाहिए. ठीक है, ये इशू है ना इसका. बहरहाल ये दिस जस्ट डज नॉट सीम राइट टू मी, समथिंग आई डोंट नो, दैट्स हाउ द डिस्ट्रीब्यूशन इज बिहेविंग. अच्छा, अगला ग्लूकोज लेवल है, इसमें बहुत बड़ा स्क्यू आ रहा है. दैट कुड बी बिकॉज ऑफ द वे दी बिकॉज ऑफ द वे द डेटा इज बिहेविंग. के ज्यादातर लोग नॉर्मल पे हैं, यानी 100, 0 to 120 के दरमियान शुगर है. अब 140 के आगे लंबी लाइन है, 200, 300, 400, 500 तक, और उसमें थोड़े थोड़े हैं. तो दैट्स हाउ द वेरिएबल इज सपोज्ड टू बिहेव. तो स्क्यू तो इसमें बहुत ज्यादा है, इसमें हम कुछ कर नहीं सकते. अब ये देखें ना, स्क्यू की वजह से काम खराब हो रहा है. हालांकि जब स्क्यू कम था तो इट वॉज वेरी वेरी मच नॉर्मल. जब स्क्यू कम था, यहाँ पे भी स्क्यू बहुत ज्यादा नहीं था तो फिर भी मामला सही था. लेकिन यहाँ तो नजर आ रहा है मुझे हिस्टोग्राम के अंदर कि स्क्यू बहुत ज्यादा है, तो लिहाजा अब आप देखेंगे नॉर्मेलिटी से ये बहुत ज्यादा डेविएट करेगा. तो क्यूटोसिस में भी यही कहानी चलेगी. और ये एंडरसन अभी भी भाई जो है ना वो तैयार नहीं. यार मैंने गलती तो नहीं कर दी इसके अंदर, हाउ कैन दैट बी. दैट सीम्स ओके, आई डोंट नो. आप इसको कोई दूसरा टेस्ट करके देख लीजिएगा. तो अब we can right now say कि यार अभी सब जो है ना बस सब कुछ ठीक है और जो है बस उसको बर्दाश्त करो. ठीक है, आप चाहें तो आप अलग भी कर सकते हैं. बहरहाल ये उसकी डेटा टाइप्स हैं. तो ये चार वो हैं जो कि हमारी ज्यादा कैटेगोरिकल हैं. तो मैं इनकी वैल्यू काउंट्स देखना चाहूंगा. वैसे तो आप बना लें और डॉट बार कर लें. ये वी काउंट्स का फंक्शन बनाया, इनका वी काउंट्स कर दिया. तो एवर मैरिड में येस और नो, ज्यादातर लोग ऑलमोस्ट ट्वाइस पीपल आर मैरिड. वर्क टाइप के अंदर अभी देखे ना, अब इस तरह की चीज की रैंगलिंग करने का फायदा ये होता है कि अगर फॉर एग्जाम्पल 5000 रोज में 4000 एक ही वैल्यू है, राइट तो वो वैल्यू जो है वो मशीन लर्निंग को बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस करेगी. तो देन यू हैव टू क्वेश्चन किया मैंने क्या करना है, मैं डिस्क्रिटाइजेशन चेंज करूँ या करूँ. यू ऑलवेज हैव टू मेंटेन बैलेंस बिटवीन डिफरेंट कैटेगरीज, अदरवाइज बाकी दूसरी चीजों को सही तरह नहीं सीखा जाएगा और प्राइवेट को अच्छी तरह लर्न कर लिया जाएगा. लिहाजा अगर आपके पास टेस्ट डेटा में गवर्नमेंट जॉब वाला आता है या नेवर वर्क्ड वाला आता है, तो नेवर वर्क्ड के लिए प्रेडिक्शन आपकी, क्योंकि डेटा ही कम है. अब यहाँ पर हम तो कुछ नहीं करेंगे क्योंकि अभी 3000 भी मेरे नजदीक ज्यादा है. लेकिन अब इसमें आप क्या कर सकते हैं, आप अपने डेटा की सैम्पलिंग चेंज कर सकते हैं या आप प्राइवेट की कुछ रोज डिलीट कर सकते हैं टू मेक द डेटा बैलेंस. आपकी मर्जी है, क्योंकि डेट तो इसमें है नहीं. तो आप नीचे से स्लाइस करते हैं या ऊपर से स्लाइस करते हैं, आपकी मर्जी है.
लेकिन कंसिडरिंग कि मशीन लर्निंग कितना आगे बढ़ गई है, तो विल जस्ट गो विद इट फॉर द टाइम बीइंग, क्योंकि मशीन लर्निंग में तो ऑपरेशंस के अंदर भी आपकी एक्यूरेसी गिरेगी एंड यू माइट नीड टू कम बैक अगेन टू द ड्रॉइंग बोर्ड एंड देन, तो ये काम तो आप 2-3 महीने तक यू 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 बॉल चलती रहेगी आप, कभी यहाँ तो कभी वहां, तो 3 महीने में आपकी कन्वर्जेंस आएगी डिप्लॉयमेंट के बाद. तो देयरफॉर अभी हम पहले हम करके पहला गो कर लेते हैं प्रोटोटाइप में क्या होता है, बाद में फिर हम इसको ऑपरेशंस में आपको सही पता चलेगा. अच्छा स्मोकिंग स्टेटस में भी यही कहानी है, ये कहानी नहीं है, यहाँ पे थोड़ा सा बैलेंस है. नेवर स्मोक 2000 है, 1500 अननोन है जिन्होंने जवाब ही नहीं दिया, फॉर्मली स्मोक्ड 885 है, स्मोक 789, तो इट सीम्स वेरी बैलेंस्ड. इसमें तो हम कह ये नहीं कह सकते, रेजिडेंस टाइप तो बहुत ही जबरदस्त है, ठीक है, तो दोनों चीजों का वो मामला है सही है, तो कोई इतना कोई इन्फ्लुएंस किसी एक चीज का खास इन्फ्लुएंस नहीं है, दोनों के लिए बराबर है. तो आप ये भी कह सकते हैं कि अगर अर्बन रूरल दोनों बराबर है तो डिलीट कर दो कॉलम को, विल दैट बी अ गुड थिंग टू डू. अर्बन और रूरल दोनों 2500 है तो मैं कॉलम को डिलीट कर सकता हूँ एज अ प्रेडिक्टर, क्यों? हाँ, आपको कोरिलेशन का भी अंदाजा नहीं है कि वो कोरिलेशन कितना है. हो सकता है कि अर्बन के अंदर ज्यादा स्ट्रोक वाले हों, रूरल के अंदर स्ट्रोक वाले कम हो, एक्सपेक्ट भी हम ये करेंगे, शहरों में बीमारियां ज्यादा होती हैं, ठीक है. पर अब ये जो असल में अब करना ये होता है कि मशीन लर्निंग में स्ट्रिंग्स नहीं जा सकती, मशीन लर्निंग के अंदर स्ट्रिंग्स अब नहीं जा सकती, यू दैट्स आउट ऑफ द क्वेश्चन. You can't have string input as of predictors or labels. Labels में तो खैर yes no हो सकता है, लेकिन उसको भी हम 1-0 ही कर दें. लेकिन predictor में तो लाजमी 100% sure बात है कि strings नहीं जा सकती, ठीक है. So therefore मुझे सारी strings को एक format में लाना होगा, जैसे मेरे ये spaces नहीं चलेंगी क्योंकि मैंने बाद में उसको encoding करनी है, तो space से वो confuse होगा. तो हर categorical variable के जितने भी values हैं जो space के साथ हैं, we have to convert them. ये wrangling की wrangling में करना है ये काम. जी, encoding मतलब spaces जो variables आप consider कर रहे हैं उनकी values की spaces खत्म करनी है. तो बहरहाल ये मैंने never smoked को unsmoked कर दिया है और formally smoked को unsmoked कर दिया है, तो अब मुझे तो पता है ना कि इसका मतलब क्या है, लेकिन अगर आपने ये सारी चीजें BI tool पे दिखानी है तो फिर आप इसको थोड़ा सा मजीद interactive कर दीजिएगा. तो ये डॉट रिप्लेस और ये डिक्शनरी बनानी पड़ती है. ये आम तौर पे यही देखा गया है कि इंडिविजुअल वैल्यूज को जाके मैं इसी तरह डॉट रिप्लेस का फंक्शन करता हूँ. यू कैन ऑल्सो से डॉट ट्रिम या डॉट स्प्लिट, स्प्लिट नहीं होता, क्या होता है यार वो डॉट एसटीआर डॉट क्या होता है जो इसको वो करता है वाइट स्पेस को खत्म करता है, स्ट्रिप, डॉट स्ट्रिप. और लेकिन वो कल मेरा इस पर चल नहीं रहा था फॉर सम रीजन. मैंने इसको किया था स्मोकिंग स्टेटस डॉट एस टी आर डॉट स्ट्रिप, ठीक है, लेकिन वो नेवर स्मोक्ड को इकट्ठा नहीं कर रहा था फॉर सम रीजन. हो सकता है मेरा कोई अपना इंटरनल एरर हो या और भी चीज़ें ट्राई की थी, तो फिर मैंने रिप्लेस ही कर दिया. तो बहरहाल ये आप रिप्लेस कर दें. अब आप वी काउंट्स करेंगे तो आप ये देखेंगे कि एन स्मोक आ गया और एफ स्मोक्ड आ गया, ठीक है. स्ट्रोक जो वेरिएबल है उसको मैंने स्ट्रिंग में कन्वर्ट किया और 1 को यस कर दिया, 0 को नो कर दिया, यानी जस्ट टू मेक इट यू नो मोर रीडेबल और समथिंग लाइक दैट. तो ये रिप्लेस हो गया होगा. अच्छा अब प्रॉब्लम ये है कि इन ऑर्डर टू कन्वर्ट कैटेगोरिकल वेरिएबल्स टू नंबर्स आई हैव टू ऑप्शंस इन पाइथन. वन ऑफ देम इज लेबल एनकोडिंग, द अदर इज वन हॉट एनकोडिंग, ठीक है. तो लेबल एनकोडिंग क्या होती है कि जैसे मेरे पास ये वैल्यूज हैं, लेट से ए बी और सी, या ए बी सी को छोड़ें, आप यहां पर है मैनेजर, वाइस मैनेजर और असिस्टेंट मैनेजर, और फिर उसके बाद एक और मेरे पास पोजीशन है, आई डोंट नो, रूम मैनेजर. अब मुझे पता है कि ये दोनों आप ये आपस में इनकी एक लॉजिकल ऑर्डरिंग बन ऑर्डिनल है, तो मैं कह सकता हूं कि 4, 3, 2,
वन मैं लेबल एनकोडिंग जो मैं इस्तेमाल करूंगा तो, या फिर मैं इसको ऑर्डिनल एनकोडर भी कह सकता हूँ, बेसिकली ऑर्डिनल एनकोडर है ये. तो आई कैन डू द ऑर्डिनल एनकोडिंग फॉर दिस टाइप ऑफ डेटा जो कि मुझे पता है क्योंकि आपस में लॉजिकल ऑर्डरिंग बन रही है ऑर्डिनल वेरिएबल्स की. अच्छा, लेबल एनकोडिंग क्या करता है, वो भी यही काम है, लेकिन उसमें जरूरी नहीं है कि आपके पास कोई रैंकिंग मैकेनिज्म हो. बस यहाँ पे लिखा हुआ है एप्पल और यहाँ पे लिखा हुआ है ऑरेंज और यहाँ पे लिखा हुआ है लेट्स से स्ट्रॉबेरी. फॉर सम रीजन यू वॉन्ट टू से एप्पल इक्वल्स टू वन, ऑरेंज इक्वल्स टू टू एंड स्ट्रॉबेरी इक्वल्स टू थ्री. अब कहते डाल दो यार, कोई फर्क नहीं पड़ता मुझे. लेकिन मशीन लर्निंग के लिए शायद इतनी अच्छी चीज नहीं, क्योंकि वन टू थ्री मीन्स टू इज मोर देन वन एंड थ्री इज मोर देन टू. तो अब शायद मशीन लर्निंग एल्गोरिथम इसका गलत मतलब ले जाए, आपके लिए प्रॉब्लम हो या ना हो. अच्छा, आप ये भी सोच सकते हैं कि नहीं यार जाने दो, क्योंकि मैंने बाद में सारे न्यूमेरिकल नंबर्स को स्केल तो करना ही है होमोजेनिटी के लिए. जो हमने बैंक्रप्टसी में देखा था, एक एक कॉलम था जो कि लाखों में वैल्यू जा रही थी और बाकी सबकी पॉइंट में आ रही थी, तो वो लाखों वाला कॉलम जो ना उसको भी मुझे स्केल करना पड़ेगा जीरो टू वन की रेंज को, सबको इकट्ठे करना पड़ेगा बेसिकली, अदरवाइज तो वो काम खराब करेगा मशीन लर्निंग में. तो स्केलिंग तो मुझे करनी है. मैंने कन्वर्ट ऑल माय स्ट्रिंग वेरिएबल्स टू दिस. अच्छा, इसमें कुछ लोग ये करते हैं कि लेबल को साइड पे किया, लेबल को आमतौर पे वाई वेरिएबल में डाल देते हैं, एक्स के अंदर हम सारे प्रेडिक्टर्स डाल देते हैं आईडी शाइडी निकालने के बाद, सबको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करते हैं पहले एज स्ट्रिंग, सबको कास्ट कर लेते हैं और फिर सबके ऊपर वो डमी इनकोडिंग लगा देते हैं या लेबल इनकोडिंग लगा देते हैं, जैसे भी आपकी अपनी मर्जी है कि आप क्या अप्रोच रखते हैं. आपका जो टेम्पलेट बनाना होगा तो आपको इसी हिसाब से चीजों को देखना पड़ेगा. ठीक है, तो ये मैंने तो खैर ये फंक्शन बना लिए, ये मैंने आइडिया कहीं से लिया था, लेकिन बारह फंक्शन बन गया है. तो इसके अंदर आप डेटा पास करें. अच्छा, अब प्रॉब्लम ये है कि तीनों के अपने ही मुसीबतें हैं. ये जो है ये आपको, आप इसको सेट ऑफ कॉलम्स दे सकते हैं ऑर्डिनल को, वो सब कॉलम्स को इकट्ठे ही आपको करके आउटपुट पर सारे कॉलम्स दे देगा. यानी आप इसको डेटा फ्रेम दें, पूरे डेटा फ्रेम पे अप्लाई होगा, डेटा फ्रेम आउटपुट हो जाएगा. लेबल एनकोडर जो है ना, उसको सिर्फ एक कॉलम चाहिए, विच इज अ नंपाय अरे. तो आपको अपने पैंडास डेटा फ्रेम की सीरीज को नंपाय में कन्वर्ट करके फिर इनपुट पे डालना पड़ेगा. लेबल का प्रॉब्लम ये है. ठीक है, या ऐसा नहीं है, मुझे नहीं पता. बहरहाल इसको सिंगल इनपुट चाहिए तो इसको नंपाय होता है, ये बात तो कन्फर्म है. यानी इसको सिंगल इनपुट चाहिए होता है और नंपाय अरे का ही चाहिए होता है. लेट मी जस्ट चेक दैट. आप इसको अगर आप कहाँ गया, एनडी अरे ऑफ शेप एंड क्लासेस, एनडी अरे इज द नंपाय अरे टाइप. ठीक है, तो बहरहाल ये तो वो फिर हम आपका टाइप कास्टिंग वगैरह करते रहेंगे. तो बहरहाल जो भी देंगे आपको, इसका ऑर्डिनल एनकोडर को ऑब्जेक्ट बनाया, उसको फिट किया और फिर उसको ट्रांसफॉर्म किया, तो वो ट्रांसफॉर्म कॉलम आपके पास आ जाएगा और फिर आप उसको रिटर्न करवा दें. तो इट्स ऑलवेज गुड टू मेक अ डीप कॉपी जब आप अपने डेटा फ्रेम के साथ उल्टे सीधे इसके अंदर कोई सॉर्टिंग करके उसको देनी पड़ती है, कि जो मेरे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है वो मैं पहले बताता हूँ इसको. संभव इस तरह की चक्कर चलता है कि मुझे उसके एक लिस्ट, मुझे उसको वैल्यूज की एक लिस्ट देनी पड़ती है. यहाँ तो मैंने नहीं दी, लेकिन मुझे उसको वैल्यूज की लिस्ट देनी पड़ती है कि भाई ये इस ऑर्डर में आपने नंबर असाइन करने. आप इसकी एग्जाम्पल्स देख लीजिएगा नेट से ना, ब्लॉग्स वगैरह से. तो वो सॉर्ट करके मेरे लिए जो एक सॉर्टिंग की तरतीब जरूरी है, वो उस लिस्ट के ऊपर मैं फॉर्मेट में दूंगा, तो फिर वो आपका वो उस हिसाब से वो नंबर्स डालेगा. मोस्ट इंपॉर्टेंट, लीस्ट इंपॉर्टेंट, 4, 3, 2, 1 जो मैं बात कर रहा था वो है. इसकी कोई सेटिंग होती है, देख लेते हैं अभी चेक कर लेते हैं. तो समो बिंग से सर्च करने पे मुझे तो पुरानी ये पेन नजर आ रही है शायद.
the input to this transformer should be an array like of integer or strings, denoting the values taken on by categorical discrete features. The features are converted to ordinal integers. Blah blah blah. Example check कर लेते हैं. ये है ना जैसे male one, female three, female two. आपको इस तरह देना पड़ेगा इसको. हाँ आपको कैटेगरीज बना के देनी पड़ेंगी. ये है कि मेल को वन दे दो. अब ये कल जो मैंने एग्जांपल देखी थी वो इस तरह तो नहीं थी. बहरहाल आप इस तरह कर सकते हैं कि किसको क्या आपने पर फीमेल को. अच्छा ये कैसे हो गया यार, फीमेल को थ्री भी दे दो टू भी दे दो, ये कैसे हो सकता है. आई थिंक इट्स सम मिस्टेक, कुछ स्पेलिंग मिस्टेक अदर होगा यहाँ पे या जो भी होगा. हाँ ये इसके अपने वो हैं तो उसको. और लेबल की अगर आप एग्जांपल देखें लेबल में क्या हो रहा है. कहाँ यार वो. अच्छा ये पेरिस पेरिस टोक्यो एम्स्टरडेम. हाँ गुड यार. अब तो हम पाकिस्तान वाले तो बेहतर है ना हम लोग. माशाल्लाह हमारा सारा मुल्क खुला हुआ है, ये बेचारे सारे रो रहे हैं. पेरिस पेरिस टोक्यो एम्स्टरडेम. और इसमें इसने किया क्या है, यहाँ पे हमने नहीं बताया उसको, पर इसने कह दिया है टू टू वन. टोक्यो को टू दिया है, पेरिस को वन दे दिया, सीक्वेंस में दे दिया होगा ना, पहला वन है फिर टू है फिर थ्री है, तो वो सीक्वेंस पे दे देगा. जो भी आप सीक्वेंस आएगा उसके हिसाब से, मतलब जो भी अगला नया आएगा उसको अगला नंबर असाइन कर देगा. प्रॉब्ली यही है, ठीक है. हाँ असल में ये ज्यादातर इस्तेमाल होता नहीं है क्योंकि आप देखें ना इट क्रिएट्स प्रॉब्लम्स. PI टूल के लिए तो अगर आप कर रहे हैं तो आप लेबल एनकोडिंग कर दें, फॉर सम रीजन आप करना चाहते हैं आप कर देंगे. वन का मतलब है पेरिस, टू का मतलब है टोक्यो, थ्री का मतलब है आई डोंट नो नैरोबी और समथिंग लाइक दैट. लेकिन अगर करना ही है तो ऑर्डिनल एनकोडर करें. देखिए बात यह है कि इसमें तो लेबल एनकोडिंग आप करेंगे, ऑर्डिनल का तो कोई ताल्लुक नहीं बनता ना. बात यह है कि आपको मुख्तलिफ रिक्वायरमेंट्स के लिए कुछ भी करना पड़ सकता है, तो उन्होंने फैसिलिटी दे दी है. अगर एक बहुत ही कोई यूजलेस किस्म का वेरिएबल है उसको आप चाह रहे हैं, मैं देखने की भी शक्ल देखने की भी दिल नहीं चाह रहा, लेकिन यू वांट टू रिटेन इट फॉर सम रीजन, आप उसको कर दें. कुछ भी रीजन हो सकती है. आई डोंट नो, इन्वेंट्री लेवल्स हो सकते हैं. इन्वेंट्री लेवल तो खैर मैं ऑर्डिनल में डालूंगा. लोगों के नाम हो सकते हैं, टॉप फाइव कस्टमर्स के नाम आप 1 2 3 4 5 कर दें, समथिंग लाइक दैट. कि ये 1 2 3 5 का मतलब है कि टॉप फाइव कस्टमर में से एक बंदा है जिसके बारे में पैटर्न हम देख रहे हैं, नाम हटा दें आप उसका, एड्रेस हटा दें. तो यू डोंट नो कि आपको किस चीज की जरूरत पड़े रैंकिंग में, तो इसने आपको फैसिलिटी दे दी है, ठीक है. पर ये दोनों चीजें आपको समझ में आ गई. वन हॉट एनकोडिंग इज द वन जो कि हम सबसे ज्यादा इस्तेमाल करते हैं और एक बहुत ही आसान सा कॉन्सेप्ट है. कॉन्सेप्ट ये है कि अगर मेरे पास एक कॉलम है एक्स फॉर एग्जांपल और उसमें दो वैल्यूज आ रही ए और बी, तो इसको वन हॉट करने का मतलब ये होगा कि मैं दो वैल्यूज क्रिएट करूंगा, दो कॉलम्स एक्स अंडरस्कोर ए और एक्स अंडरस्कोर बी. फॉर्मेट यही होता है इसका, इसको हम कहते हैं वन हॉट. वन हॉट का मतलब ये है कि इट बेसिकली क्रिएट्स अ बाइनरी वेक्टर. तो जब भी इस एक्स कॉलम के अंदर ए आएगा तो उसके एवज में यहां पर इस कॉलम में वन आ जाएगा और बी में जीरो आ जाएगा, और जब भी यहां पर बी आएगा तो उसके एवज में यहां पर जीरो आ जाएगा, यहां पर वन आएगा. देयर विल नॉट बी एनी अदर. अच्छा अगर आप कहें कि सी भी है तो ऑब्वियसली फिर मेरे पास एक तीसरा कॉलम होगा एक्स अंडरस्कोर सी, राइट. और जब भी सी आएगा तो यहां पर जीरो होगा, यहां पर जीरो होगा, यहां पर वन हो जाएगा. तो आई एम नेवर गोइंग टू हैव टू वंस और थ्री वंस इन दिस केस, नेवर. आई माइट हैव तीनों जीरोस अगर मिसिंग वैल्यूज हैं, लेकिन मिसिंग वैल्यूज पे इनमें से हो सकता है कुछ फंक्शंस आपको एरर दे दें, चले ही नहीं. तो सबसे पहले आपको मिसिंग वैल्यूज का हिसाब किताब क्लियर करना है, जो कि हम ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ. और फजूल चीजें निकाल दें, यानी आईडी निकाल दिया, मिसिंग वैल्यूज देख ली, अब आप अंदर आ जाए चीजों के, ठीक है. So I'm not and never going to have three zeros, and I'm never going to have three ones or two ones. देख एक वक्त में एक ही बार, तो इसको हम कहते हैं one hot encoding. इसका नुकसान obviously ये है कि it creates too many columns. हमारे डेटा सेट जो हम देख रहे हैं उसके लिए तो bombastic है, और जो wrangling करने का मकसद ही यही होता है. या अगर मैं आपको कहूँ कि as a data scientist आपको SQL भी आनी चाहिए ताकि आप data ID से निकाल के, मैं आपको सब बातें बता चुका हूँ.
आईटी वालों से डेटा निकाल के आप लाए, ठीक है, उसका तरीका उसकी वजह ये होती है कि आप अपने कॉलम्स को बैलेंस रख सकते हैं कि मैंने कितना डेटा मैं देख सकता हूँ, यू डोंट नीड टू मच एंड यू डोंट नीड टू लिटिल, आपको पता है कि 10 से 12 में संभाल सकता हूँ, तो 10 से 12 पे अगर मैं 4-5 कॉलम्स की लेबल इनकोडिंग कर भी दूंगा 5-6 वैल्यूज के साथ, तो ठीक है कोई 30-40 कॉलम और ऐड हो जाएंगे, 30-40 कॉलम और ऐड हो जाएंगे, लेकिन अब मशीन लर्निंग हमारी अब इतनी बेहतर हो गई है कि हम नाइव बेस जो आज हमने पढ़ना है, नाइव बेस को हटा के, या आप कह लें कि सिर्फ नाइव बेस को आप हटा दें जो कि बहुत ही बच्चों वाला क्लासिफायर समझा जाता है, वो भी काफी केसेस में चल जाता है एस्टोनिशिंगली, बाकी जितने भी हैं KNN, लॉजिस्टिक रिग्रेशन, न्यूरल नेटवर्क्स, डिसीजन ट्रीज, वो सारे के सारे 30-40 इनपुट वेरिएबल्स उनके लिए मसला नहीं है। अच्छा, दूसरा प्रॉब्लम ये है कि अभी हमने फीचर सिलेक्शन को टच नहीं किया, और जब आपने सारे कॉलम्स की वन हॉट कर दी, क्लीनिंग भी कर ली, रैंगलिंग भी कर ली, पैटर्न्स भी देख लिए, बार ग्राफ्स देख लिए, पाई चार्ट बना लिए, अब आपने कहा भाई ये है व्हिच आई वांट टू एनालाइज, अब आप उस पर फीचर सिलेक्शन टेक्निक लगाए ऑटोमेटेड, तो ये जो जितने भी इतने बड़े बड़े बन जाएंगे ना ये वन हॉट वाले, तो वन हॉट वाले जो है ना उनका वो क्या करेगा, उसमें से आप टॉप 10 निकाल लें, तो रैंडम फॉरेस्ट फीचर सिलेक्शन है, म्यूचुअल इन्फॉर्मेशन फीचर सिलेक्शन है, क्रॉस एंट्रोपी फीचर सिलेक्शन टेक्निक जो पाइथन के अंदर ऑफर होती है, और कुछ चीजें आपके अपने अकल से आनी चाहिए, बस रैंडम फॉरेस्ट आपको कह रहा है कि भाई ये एक्स अंडरस्कोर ए जो है ना वो बेकार है, इसकी रेटिंग कम आ रही है मेरे नजदीक, तुम्हारे डेटा के अंदर ये बेकार है, मैं कहूँगा नहीं भाई मुझे तो ये हर हाल में चाहिए क्योंकि मेरा बैकग्राउंड नॉलेज मुझे बताता है कि ये इंपॉर्टेंट वैल्यू है, तो बंदा डिफॉल्ट कर गया किसी केस में, मेरे लिए इंपॉर्टेंट है जब भी किया हो, ठीक। तो बहरहाल ये चीजें फिर हमें बाद में, फीचर सिलेक्शन हम बाद में टच करेंगे, अभी हम उस पर नहीं आ रहे टॉपिक के ऊपर, ठीक है। सो बहरहाल ये हो गया, तो आप बेहतर ये कि आप पहले अपनी एक कॉपी बना लें, तो ये डीप इक्वल्स टू ट्रू, तो ये उसकी कॉपी बन जाएगी, सेपरेट कॉपी बनेगी, अगर डीप इक्वल्स टू फॉल्स है तो फिर वो शैलो कॉपी बनेगी, तो दे आर द सेम कॉपीज बेसिकली। सॉरी, डीप कॉपी होती क्या है? डीप का मतलब ये है कि अगर मैंने एक चीज को कॉपी किया है, ये ए है तो ये ए टू है फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं यहाँ कोई चीज चेंज करूंगा तो वो यहाँ भी चेंज हो जाएगी, इट्स द सेम ऑब्जेक्ट है उसकी, और अगर डीप डीप है, डीप किया है मैंने, तो फिर दे बिकम इंडिपेंडेंट, शैलो कॉपी है, डीप कॉपी है, पढ़ लीजिएगा, तो ये चलती रहती है पाइथन में, तो आप लोग मेरे से बेहतर है यार, मुझे पाइथन थोड़ी आती है इतनी। अच्छा बहरहाल, अब हम ये थोड़ा सा इसको करके देखते हैं, ये मैंने 4 वेरिएबल्स निकालने हैं जो मेरे उसके हैं स्ट्रिंग है, कैटेगोरिकल है, मैंने उसको str टाइप पे, बट आई कैन डू इस कि मैं इनको कह सकता हूँ डॉट एज टाइप str, लेकिन अभी ऑब्जेक्ट उसने किया हुआ है तो बस ठीक है, मैं उसको रहने दे रहा हूँ, करना चाहे तो आप कर भी सकते हैं, कर लें तो बेहतर है, इट्स ऑलवेज बेटर टू डू इट। जैसे मैंने आपको बताया कि कुछ लोग ये करते हैं कि वो सारे प्रेडिक्टर्स को स्ट्रिंग में मैप करें, कुछ लोग ये करते होंगे कि सारे प्रेडिक्टर्स को स्ट्रिंग में मैप कर दिए, तो वो चीज कितना अच्छा, मैं तो नहीं करता वो, इस तरह हमने इस तरह किया। अब फिर मैंने ऑर्डिनल एग्जाम्पल कॉल किया, उसको कैट डेटा दे दिया, और जो आउटपुट आएगा वो मैंने स्ट्रोक डीएफ के अंदर, अच्छा ये मैंने शायद वो नहीं किया, मैंने स्ट्रोक डीएफ को रिप्लेस करवा दिया उसी आउटपुट से, ठीक है। तो मैं काम करता हूं कि लेट मी जस्ट ये ताकि कंपैरिजन हो जाए ना, अब मैं ये करता हूँ, ठीक है। अब आप देखेंगे कि एवर मैरिड को उसने वन और ये सब चीजें आना शुरू हो गई, और यहाँ पे एवर मैरिड था, वर्क टाइप में आप देखें 2 3 2 2 3, ठीक है, 2 3 2 2 3, तो प्राइवेट को उसने 2 कर दिया फॉर सम रीजन, आई डोंट नो कि 2 क्यों किया और 1 क्या है। आप इसके वी काउंट्स निकाल के देख सकते हैं कि उसने कौन सा क्या है, लेकिन मैंने अभी उसकी मैपिंग देखी नहीं है कि क्या है, और बाकी उसने मेरा ख्याल में रेजिडेंस टाइप को किया है, और इनमें से भी किसी और को किया होगा, पता नहीं। बहरहाल अब ये मैं स्ट्रोक डीएफ को दोबारा मैं पॉपुलेट करता हूँ, ठीक है, इसकी कॉपी बना देता हूँ स्ट्रोक डीएफ में, और अब मैं लेबल एग्जांपल को अलग अलग कॉल करता हूँ,
लेबल एग्जांपल को असल में एक ही कॉलम चाहिए ना, तो मैंने फॉर लूप नहीं लगाया क्योंकि इसमें वेरिएबल्स कम थे, आप लोग फॉर लूप लगा लीजिएगा वेरिएबल ज्यादा हो। तो इन सबको मैं लेबल एग्जांपल के थ्रू, तो ये अब उसने देखा 2, 3, 4, 0, 1, 2, 0, 1, 3, 1, 1, 0, उन सबको उसने लेबल कर दिया है। अब इसके अंदर की कहानी क्या है वो मैंने नहीं देखी फ्रेंकली, ठीक है, कि टू किसको किया है। टू उसने उसी को किया होगा जो पहले हम देख रहे थे यहाँ पे, प्राइवेट को टू किया है और आई डोंट नो बाकी को क्या किया उसने। वन उसने उसको किया जो सबसे कम है, और टू इसको किया है फॉर सम रीजन स्टार्टेड विद दिस 0, 1, 2, 3, 4 सीक्वेंस में आ गया। हो सकता है उसने अल्फाबेटिकली सॉर्ट किया हो। तो ये जीरो क्या चीज है? गवर्नमेंट जॉब नेवर वर्क 0, 1, 2, 3, 4 और ये फोर क्यों है? देखिए ना चिल्ड्रन स्मॉल कैप्स के अंदर है, पता नहीं उसने शायद इस वजह से उसको फोर डाल दिया है। तो रैंकिंग में ये सारी छोटी मोटी जो परेशानियां ना इनको दूर करना पड़ता है। बहरहाल अभी हम उसमें कोई, अब मैं दोबारा से स्ट्रोक डीव अपना पुराना ले आता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ कि लॉग फंक्शन के थ्रू, यानी आई जस्ट गिव इट द इंडेक्स, आई टेक ऑल द रोज एंड जस्ट पुल आउट द लास्ट कॉलम। लास्ट कॉलम को मैं पुल आउट कर लेता हूँ। लेबल जो प्रिडिक्टर लेबल है उसको मैंने अलग कर दिया, निकाल दिया बाहर, ठीक है, और फिर बाकी सब के ऊपर मैं गेट डमीज डाल देता हूँ। कल मैं इसमें बड़ा ख्वार हुआ, पूरा घंटा मेरा जाया हुआ है, फॉरगॉट अबाउट दिस फंक्शन गेट डमीज, मैं वन हॉट के अलग चक्कर में लग गया जाके। इट्स जस्ट एज सिंपल एज दिस वन। तो इसके अंदर जो स्ट्रिंग होगा वो उठाएगा और सबके वन हॉट कर देगा वो, ठीक है। तो इसको आप देखें, अब आप देखेंगे 21 कॉलम हो गए हैं, राइट। तो ये देखें ये सारे कॉलम आ रहे, तो बार इनको देखने के लिए ज्यादा बेहतर ये कि आप ये कर लें। नाउ यू सी जेंडर फीमेल, जेंडर मेल, जेंडर अदर, ये वन हॉट हो गया उसका, पता नहीं क्या था ऊपर जेंडर का, ठीक है। और ये जो पुराने जो उसके एवज में कॉलम है, पुराने कॉलम डिलीट कर देता है, ठीक है, ठीक है। राबिया गेट डमीज जो है ना वो बेसिकली मैंने अभी समझाया, शायद आप ने उसको सुना नहीं। एक कॉलम के अंदर जितनी भी इंडिविजुअल वैल्यूज होती हैं उस हर एक के लिए अलग अलग कॉलम बना देता है, और जब भी वो वैल्यू ऑकर करती है तो उस कॉलम में उसको वन कर देता है, बाकी जो दूसरी वैल्यूज के कॉलम है उसमें जीरो डाल देता है। बाइनरी वेक्टर्स क्रिएट करता है बेसिकली स्ट्रिंग टू नंबर्स को कन्वर्ट करने में। एवर मैरिड के दो थे, एवर मैरिड के दो ही थे ना, और वर्क टाइप के इतने थे, उसने ये बना दिया। रेजिडेंस टाइप के ये दो बना दिया। स्मोकिंग स्टेटस के ये उसने चार बना दिए। और ये यू इंट एट जो है ना ये स्मॉल इंट के मानी है, क्योंकि वन और जीरो है, तो आई थिंक उसने स्मॉल इंट में उसको कास्ट किया। इससे हमें थ्योरम खाली करने की जरूरत नहीं है, आप चाहें तो आप उसको कास्ट कर लें, अगर आप चाहें तो आप उसको कास्ट कर लें। इसका भी आप एक फंक्शन बना सकते हैं, ये इनपुट दे दें और टाइप बता दें किस पे कास्ट करना है, तो वो उसको कास्ट कर लेगा। अच्छा, हाइपरटेंशन को मैंने यस और नो पे किया, इसको भी यस और नो पे कर लिया, क्योंकि हाइपरटेंशन मुझे टेंशन दे रहा है 1-0 पे, तो मैं चाह रहा हूँ मैं उसको भी उसमें डाल दूँ गेट डमीज के फॉर्मेट में, ताकि सब चीज़ें बराबर हो जाए। मैंने हाइपरटेंशन तो सही है 1-0 है, लेकिन थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है, तो मैंने उनको भी हार्ट डिजीज और इनको भी इसमें करके और गेट डमीज कर दिया, अब सब बराबर हो गए। अब देखिए 23 कॉलम हो गए, वो तो हाइपरटेंशन के दो आ गए, मेन कॉलम आपका डिलीट हो गया। देखिए हार्ट डिजीज यस, हार्ट डिजीज नो, हाइपरटेंशन यस, हाइपरटेंशन नो, सही है, और बाकी सब ये इसी तरह। तो अब आपके पास 23 कॉलम आ गए, तो ये आप डी टाइप सब देख लें, तो आपके पास अब ये चार कॉलम इंक्रीज हो गए। अच्छा, अब मैं क्या करता हूँ, स्ट्रोक टू में मेरे पास ओरिजिनल पड़ा था, तो वहां से मैंने वाई उठा लिया और उसको वाई में डाल दिया, और एक्स को मैंने स्ट्रोक डीएफ कर दिया। ये टिपिकली हम यही करते हैं, छोटा वाई जो है वो लेबल में चला जाता है, उसका वेक्टर सिंगल वन वन डी का वेक्टर होता है, और बड़े एक्स के अंदर आमतौर पे सारे प्रेडिक्टर्स का डेटा फ्रेम भी कह लें, या फिर इट्स बेसिकली एन एरे। तो अगर आप इसकी तो प्रिंट टाइप वाई और प्रिंट वाई जो है वो सीरीज है, और एक्स जो है ना पूरा डेटा फ्रेम है। तो
यू कैन ऑल्सो हैव एक्स एज अ नंपाई एरे, लेकिन फिर उसमें लेबल वगैरह, एरे तो एरे होता है ना, एरे में मैं कॉलम नेम्स थोड़ी दे सकता हूँ, तो मुझे अलग से ऊपर डालने पड़ेंगे एसोसिएशन में, तो तभी मैं डेटा फ्रेम के साथ ही गुजारा कर रहा हूँ। ठीक है, अब उसको आप ये भी आम चीज है, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट किया, एक्स ट्रेन एक्स टेस्ट, वायर ट्रेन और वायर टेस्ट साथ साथ ही होंगे, यानी ऑब्वियसली साथ ही करेंगे तो सारे काम खराब हो जाएगा, सैम्पलिंग तो आपको साथ ही करनी पड़ेगी। तो ये हो गया, तो ये वाई आपने अलग किया हुआ है, ये पूरा आपका एक्स है, तो लेट्स से कि एक्स ट्रेन टेस्ट आपने यूं तोड़ा है, तो ये आपका एक्स ट्रेन हो गया और ये वाई ट्रेन हो गया, ये आपका एक्स टेस्ट हो गया और ये वाई टेस्ट हो गया, तो ये उसके एवज में आएगा ताकि लेबल की मैपिंग हो जाए। तो ये उसने पाइथन वालों ने आपको फंक्शन बना के दे दिया, साइकिट वालों ने एसकेलर्न, तो ये आप उसको बता दें बस 80-20 पे तोड़ना है या 75-25 पे तोड़ना है, वो आपकी अपनी मर्जी है, तो आप इसको करें। अच्छा, अब मैं ये करूंगा कि मैंने इसको स्टैंडर्डाइज करना है, मैंने आपको बताया था बेशक 0 and 1 से मेरा डेटा सेट भरा हुआ है, लेकिन मैं चाह रहा हूँ उसको फिर भी मैं स्टैंडर्ड स्केल में बना लूँ, क्योंकि मेरे पास एज भी है और बीएमआई भी है और ग्लूकोज भी है, तो 0-1 और ग्लूकोज लेवल ये जस्ट डज नॉट मेक मी कंफर्टेबल। मैं चाह रहा हूँ कि होमोजेनिटी आए, क्योंकि एक तो मुझे बुलियन लग रहा है, एक मुझे नंबर्स लग रहे हैं। ठीक है, तो स्टैंडर्ड स्केलर आप अगर आप समझते करना चाहिए तो आप कर लें, एक्स ट्रेन और एक्स टेस्ट को मुझे करना था तो वो मैंने स्टैंडर्ड स्केलर पे कर दिया। ठीक है, अब मैं इसको देख भी सकता हूँ कि क्या हुआ, ये मैंने देखा नहीं था कल, बट यू कैन जस्ट ट्राई टू सी, नाउ यू सी के क्या हो रहा है यहाँ पे, कि नेगेटिव नंबर्स भी आपको नजर आ रहे हैं क्योंकि वो स्केलिंग हो गई है। अब हमें इससे फर्क नहीं पड़ता कि यार आपने ओरिजिनल डेटा के साथ क्या कर दिया, भाई पैटर्न तो वही है ना, उसने सिर्फ सबको होमोजीनियस बना दिया, जो उसका ऑकरेंस पैटर्न है डिस्ट्रीब्यूशन चेंज नहीं हुई, द प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन डज नॉट चेंज, द शेप ऑफ द कर्व रिमेन्स एक्जैक्टली द सेम, इट्स जस्ट दैट द नंबर्स बिकम मोर होमोजीनियस विद ईच अदर फॉर मशीन लर्निंग पर्पस, क्योंकि मशीन लर्निंग एल्गोरिथम तो अभी आया ही नहीं है। ठीक है, तो ये है, तो अब इसने इसको सबको ही उसने उसमें डाल दिया है, ये चक्कर है, ये मुझे देखना पड़ेगा, मुझे दिस एन एनडी एरे, तो आपको अब एनडी एरे तो इसी तरह ही देखेंगे आप, या आप लिस्ट कह सकते हैं, लिस्ट के तौर पे आप इसको देख लें। पागल हो जाएगा बेचारा, क्योंकि 5000 फिर अब उसको, लेकिन अब आप देख लें कि जस्ट टू टेल यू, अच्छा अभी एग्जीक्यूट कर रहा है, हो गया, तो अब आप देख रहे हैं कि जितने भी कॉलम्स थे, अब आप देख रहे हैं कि क्या किया स्केलर ने, अब सारे के सारे वैल्यूज आर लुकिंग क्लोज टू ईच अदर, देख प्रोबेबली ये 2.3 और 1.3 ये वो ग्लूकोज वाले हैं, बाकी सारे तो वो नेगेटिव है, लेकिन अब ये कि अब दे आर क्लोज टू ईच अदर, अब थोड़ी सी होमोजेनिटी नजर आ रही है, तो स्टैंडर्ड स्केलर तो अप्लाई करना है। अच्छा, चाहे आप वो अनसुपरवाइज लर्निंग जब करेंगे KNN के थ्रू, सॉरी K मीन्स वगैरह के थ्रू, या केस के जो दूसरे उसके हैं एल्गोरिथम्स 3-4 हैं, तो उसमें भी इट्स बेटर टू डू द स्केलिंग फर्स्ट, अदरवाइज वो डिस्टेंस फंक्शन बेड़ा गर्क कर देगा। तो बहरहाल ये तो यार आउटपुट कर दें इसको, ठीक है, तो ये हो गया। और अब मैं ये K नेबर्स क्लासिफायर इंपोर्ट किया, मैंने 5 नेबर्स उसको दिए, क्लासिफायर डॉट फिट किया, एक्सट्रेन और वाई ट्रेन, वो टेस्ट मैंने किया नहीं है, ये मैंने अभी वो किया, अभी मैंने इसकी परफॉर्मेंस भी नहीं देखी है, और मैंने बस उसको कहते डॉट प्रिडिक्ट एक्स टेस्ट, तो वाई प्रिडिक्शन में मेरे पास वो आ गई, और फिर ये मैंने कन्फ्यूजन मैट्रिक्स और क्लासिफिकेशन रिपोर्ट में वाई टेस्ट और वाई प्रिडिक्शन दे दी, आपस में कंपेयर कर KNN के थ्रू लेबल्स को कर, वाई तो मेरा यस नो है, तो वो लेबल्स को आपस में कंपेयर कर लेगा, तो नो क्लास की यस की क्या था स्ट्रोक का, तो स्ट्रोक की जो प्रिसीजन मेरे पास आ रही है वो बहुत ही कम है, 0.33, और रिकॉल मेरा 2% के करीब आ रहा है, तो यस क्लास को उसने सही तरह नहीं सीखा है, रिकॉल भी बहुत कम है, ये भी बहुत कम है, नो क्लास का बहुत ज्यादा है। हमने असल में यहाँ पे किया था कि हमने डिस्ट्रीब्यूशन भी अभी चेक नहीं की, एक्यूरेसी 0.95% क्यों आ रही है, क्योंकि
true positive plus true negative divided by tuck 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 true true false false, तो वो तो नो की वजह से ज्यादा आ रही, तो वो तो मेरे काम की चीज ही नहीं है, तो मुझे तो बेसिकली दूसरी चीजें देखनी है, यूसी स्कोर देखिए, यूसी स्कोर भी मेरे लिए इतनी अच्छी चीज नहीं है, प्रिसीजन ऑफ दी एंड रिकॉल ऑफ दी यस क्लास इज व्हाट इज इंपॉर्टेंट, और वो इंतहाई बेकार आ रही है। F1 स्कोर भी देखें इंतहाई बेकार, उसका तकरीबन 100% आ रहा है और यहाँ पे ही है, तो इसका मतलब ये है कि भाई कुछ बहुत बड़ी गड़बड़ है। सपोर्ट वाला कॉलम जो ना वो नंबर ऑफ रोज होंगी प्रोबेबली, ये मुझे पता नहीं है इसका। दिस इज द क्लासिफिकेशन रिपोर्ट, ये भी मैंने अभी नहीं इसको पढ़ा है, क्लासिफिकेशन रिपोर्ट मैंने नहीं पढ़ी है, देखना पड़ेगा इसको। सो लेट मी से, लेट मी चेक, अगर मैं, आप देखें ना ये अलग अलग सेल, ये चीजें आप एक फंक्शन में करने के, मैं एक फंक्शन बनाऊं, मैं उसको के की वैल्यू दूं पर और वो सब चीजें खुद मुझे कर, अभी तो मैंने डिफरेंट सेल्स में इसको कर रहा हूं ना, तो लेट सी के जब मैं K3 करता हूं तो और बेड़ा गर्क हो जाता है। तो बहरहाल अब ये जानने के लिए कि मुझे क्या करना चाहिए, तो आई मेक एन एल्बो चार्ट, एल्बो तो जहां पे एल्बो की जो ये जो पीक आप कह ले आएगी तो वो मेरा आइडियल होगा। तो एल्बो चार्ट हम इस तरह बना सकते हैं कि हम मुख्तलिफ वैल्यूज को ट्राई करें, लेट्स से कि मैं वैल्यूज को ट्राई करता हूँ 1 to 40, 35 तक ट्राई कर लेता हूँ, चलो ठीक है। तो ये आ गया और कैनन डॉट फिट और फिर प्रिडिक्ट किया और फिर मैंने जो एरर्स आ रहे हैं जिसमें बराबर नहीं है उसका मैंने मीन निकाल के रखा है, ठीक है, कि मीन एरर का मैंने वो किया और एरर के उसमें मैंने उसको अपेंड कर दिया, ठीक है, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। एरर निकाले ना तो प्रेडिक्शन आई इज नॉट इक्वल टू बाय टेस्ट, उसका मैं मीन निकाल के रखूं और एरर में डालता रहूं, अपेंड करूं, सही है। अभी इसको टाइम लगेगा क्योंकि ये 35 तक जाएगा, अब ये फंक्शन बनाने में फायदा ही है, ठीक है। और फिर मैंने इसको प्लॉट करके दे दिया यूजिंग दिस के वैल्यू के अक्रॉस, क्योंकि के वैल्यू तो मेरी आई वे थी, तो एवरी इंडेक्स रिप्रेजेंट्स के वैल्यू और यहाँ पर एरर है वाई एक्सिस के। सॉरी ये 1:35। सो नाउ यू सी दिस एल्बो चार्ट, तो एल्बो चार्ट मुझे बेसिकली ये बता रहा है कि एल्बो मेरी कहाँ पे अटकती है, एल्बो मेरी अटक रही है प्रॉब्ली यहाँ 7 के ऊपर, कि मिनिमम जो मुझे एरर मिल सकता है वो 7 पे मिल सकता है और बाकी आगे ये यहाँ पर आपको उसके बाद कुछ भी कर लो तो इट्स गोइंग टू रिमेन द सेम। ये एल्बो चार्ट तो जरूरी होता है KNN के अंदर ना, तो अब मसला ये है कि अगर मैं 7 यहाँ पे करूँ भी इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ रहा है, ओ काफी फर्क पड़ गया, लेकिन रिकॉल रिकॉल रिमेन्स वर्स्ट। या फिर मैं ये करता हूं कि लेट मी जस्ट ट्रेनिंग डेटा, तो मैं दिस बेसिकली शोज के KNN के अंदर दम नहीं है कि वो यस क्लास को सही तरह प्रेडिक्ट कर सके, तो टेस्ट साइज को ज्यादा करने से कुछ भी नहीं होगा, मैं तो बल्कि चाह रहा हूं कि ट्रेनिंग ज्यादा अच्छी हो जाए उसकी ताकि वो उसको पकड़ ले। आई डोंट नो, टेस्ट साइज आप ज्यादा करके देख ले, मुझे नहीं पता कि उससे क्या फर्क पड़ना चाहिए, मेरा नहीं ख्याल कि इतना कोई खास फर्क पड़ेगा, स्केलिंग मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। और बेड़ा गर्क हो गया 0.2, तो वो उसने सही बताया था यहाँ पर, यो सही है 0.2, ठीक है, और 7 इज एब्सोल्युटली फाइन जिससे आपको सबसे अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे हैं। हाँ इसके लिए ट्रांसफॉर्म नहीं किया यार, सही कह रहा हूँ, अभी अलग अलग सेल में तो हमाकत है यार, ये तो मुझे बहुत ही थोड़ा सा लग रहा है, ये क्या होगा? हाँ नहीं ये कुछ समथिंग गॉट कंफ्यूज, ये फंक्शन ना बनाने की वजह से ये है, लेकिन बहरहाल हमने ये देखा कि 5 जो है ना, सॉरी 7
50% प्रिसीजन मुझे मिल सकती है, और प्रिसीजन का मतलब क्या होता है कि जितने मैंने यस प्रिडिक्ट किए हैं उसमें से एक्चुअल कितने थे। रिकॉल का मतलब ये था कि टेस्ट में जितने यस थे उसमें से तुमने कितने, दैट्स व्हाट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर मी, कि टेस्ट को तुमने कितना अच्छा पकड़ा है, तो उसमें तो वर्स्ट है। तो इससे पता चला कि के एन के बस की बात नहीं है। आप अब आप पैरामीटर अब और देखना चाहते हैं, अगर आप और देख लें जो क्या है उस फंक्शन का नाम क्या है, के नेबर्स क्लासिफायर, ठीक है, आप इसको चेक कर लें कि इसमें हो क्या रहा है अंदर, ठीक है, कि अब देरा पैरामीटर्स जो कि आप बता सकते हैं। डिफॉल्ट 5 है जी, सही है। वेट फंक्शन यूज्ड इन प्रेडिक्शन, डिफॉल्ट क्या है, यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म ऑल पॉइंट्स इन ईच टेबल आर वेटेड इक्वली, वी कैन नॉट डिस्टिंग्विश बिटवीन वेट्स एट दिस स्टेज, वी कांट से डिस्टेंस या वेट पॉइंट्स बाय द इनवर्स ऑफ देयर डिस्टेंस, इन दिस केस क्लोजर नेबर्स ऑफ अ क्वेरी पॉइंट विल हैव अ ग्रेटर इन्फ्लुएंस देन नेबर्स ऑफ अदर, तो ये तो करके देख लेते हैं। आई कैन से वेट्स इक्वल्स टू डिस्टेंस। अच्छा एल्गोरिथम कौन सा ले रहा है, डिफॉल्ट ऑटो, बॉल ट्री, केडी ट्री, ब्रूट एंड ऑटो। अब ये आई डोंट नो कि ये एल्गोरिथम्स, ये तो चीजें अब बदलती रहती हैं, वी हैव टू एक्सपेरिमेंट विद दीज, ठीक है। तो उसमें बेसिकली आपकी एक होती है ग्रिड सर्च, ग्रिड सर्च होती है जो कि पाइथन का अपना वो है, उसको आप ये पैरामीटर्स दे देते हैं कि इसके ये 3 है, इसके ये 4 है, इसके ये 5 है, वो हर एक के कॉम्बिनेशन को ट्राई करके आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन निकाल के दे देता है। तो ग्रिड सर्च भी हमें लानी पड़ेगी, अभी नहीं, अभी जो कि हम एल्गोरिथम पे चल रहे हैं तो इस वजह से वो हम बाद में देख लेंगे। तो मैट्रिक क्या है, डिफॉल्ट क्या है, मिनकोवस्की, मिनकोवस्की आपको याद होगा कि जनरलाइज्ड वाला है। अब उसको जो भी मिलाएगा उसमें यूक्लिडियन पे चला जाएगा, हैमिंग पे चला जाएगा, जो उसने करना है वो करेगा, लेकिन अगर ये चेंज कर सकते हैं तो करके देखें। चलिए इसको हम ट्राई करते हैं, हम डिस्टेंस को ट्राई करते हैं, वेट्स इक्वल्स टू डिस्टेंस करके देखते हैं। और लेट्स डू दिस, तो खैर इंपोर्ट हो गया है। ठीक है, और फिर ये मैं ये डाल देता हूँ उसमें। अच्छा मैं नोटबुक में चीजें आपने अलग अलग तरह एक्सपेरिमेंट कर दिए इसलिए थोड़ा सा आसान हो जाता है, बस ये चक्कर है और तो कुछ नहीं है। नॉट प्रेडिक्ट और प्रिंट ये। अच्छा जी क्या करना था हमने, कॉमा वेट्स इक्वल्स टू डिस्टेंस, चला दे ले, तो यार उसने बेइज्जती कर दी हमारी। अब ये प्रिसीजन 1 आ रही है, दैट्स प्रीटी स्ट्रेंज। तो वो सही है, हाँ हो सकता है। बहरहाल मैं आपको कहना ही चाह रहा हूँ कि इट्स नॉट एन इजी गेम टू प्ले। मशीन लर्निंग को तो हम आसान समझते हैं, अब यहाँ फंस गए, अब चलो जी एल्गोरिथम चेंज करो, तो कौन सा लें, यू हैव सो मेनी ऑप्शंस टू चूज फ्रॉम। तो अब ये यहाँ पे फिर मामला आके ना फंसना शुरू हो जाता है। मैं आपको वो दिखा देता हूँ ग्रिड सर्च, जो ग्रिड सर्च विद क्रॉस वैलिडेशन, ये है ग्रिड सर्च सीवी, ग्रिड सर्च विद क्रॉस वैलिडेशन। तो एक्सक्लूसिव सर्च ओवर स्पेसिफाइड पैरामीटर वैल्यूज फॉर एन एस्टिमेटर, तो इसमें आप उसको हर पैरामीटर की जो वैल्यूज ट्राई आउट करना चाह रहे हैं वो आप पूरे डिक्शनरी बना के दे देंगे, और वो ट्राई आउट करके आपको बेस्ट जो रिजल्ट आ रहा है क्रॉस वैलिडेशन के थ्रू। क्रॉस वैलिडेशन मैंने पढ़ा दी थी आप लोगों को, चले वो नेक्स्ट टाइम देख लेंगे, अभी तो चीजें बहुत सी हैं। पर हमने अलहमदुल्ला अभी एक बेस बना ली है कि किस तरीके से, तो अब हम
ये तो आपको एल्गोरिथम की वर्थ बताने के लिए कि मेरे ख्याल में तो इसके बस की बात नहीं है, क्योंकि अगर मैं इसको 5 करता हूँ, अब देखे ना 5 से वो 25 पे आ गया, और 6 से कितने पे है, 6 से 1 पे चला गया, तो ये तो बड़ा अजीब सा बिहेवियर है, और रिकॉल पे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। अच्छा इस प्रोजेक्ट, हाँ देखिए प्रोजेक्ट को आप रिस्ट्रिक्ट कर लें, क्योंकि इस वक्त पाइथन के मुकाबले की चीज कोई नहीं है। हम तो चूंकि आप लोगों से टेम्पलेट्स बनवाने हैं, उसकी पूरी पाइपलाइन बनवानी है, तो पाइथन जुपिटर नोटबुक इज नॉट रिस्ट्रिक्शन, लेकिन पाइथन इज अ रिस्ट्रिक्शन, क्योंकि जो बेहतर है आप पाइथन यूज करें, आर वगैरह पे जाने की जरूरत नहीं है, या कोई दूसरा टूल इस्तेमाल करने की कतई जरूरत नहीं है, जिस तरह के काम आप लोगों को करने हैं, तो दिस इज द बेस्ट यू कैन हैव, जुपिटर लैब कर ले। अब तो खैर उसके और भी आ गए, एक और चीज भी आ गई, मैंने अभी तक वो ट्राई नहीं की, एनाकोंडा के अंदर हाँ बस ब्रेक ले रहे हैं, ये एक चीज आ गई थी, क्या था यार, मैं न्यू एक चीज थी, मैं भूल गया, बहरहाल सही है, चलो लेट्स टेक अ ब्रेक फॉर सम टाइम, उसके बाद फिर नाइव बेस और फिर उसके बाद फिर क्विज, ठीक है। ओके वेलकम बैक टू दिस ट्यूटोरियल, सॉरी लेक्चर, लेट मी जस्ट इंक्रीज द साइज। ये मेरी बड़ी बुरी आदत है कि मुझे स्लाइड्स बनाने का टाइम नहीं मिलता समर्स में ना कभी, और समथिंग जो कि पिछली बार मैंने स्टैट क्वेस्ट से पढ़ाया था, स्टैट क्वेस्ट एक यूट्यूब की वीडियो है, बहुत अच्छा समझा देता है वो, ठीक है, तो वो आप लोग देख लीजिएगा, लेकिन आप लोगों के लिए मैं चाह रहा हूँ कि खुद ही पढ़ाऊँ इसको, ताकि आप लोगों को थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत करनी पड़े, क्या ख्याल है। बहरहाल ये नाम तो आपने सुना होगा, बेज, बेज इज बेसिकली थॉमस बेज, ठीक है, और इसने बेजियन फॉर्मूला जो प्रपोज किया था वो हम सबको पता है, ठीक है, वो अभी हम लिख लेंगे। नाइव इसको क्यों कहते हैं, क्योंकि ये एक इंडिपेंडेंस की असम्पशन लेता है, इट अज्यूम्स के वेरिएबल्स का या प्रिडिक्टर्स का आपस में कोई कोरिलेशन नहीं, हालांकि दिस इज नॉट ट्रू, दिस इज नॉट ट्रू डेफिनेटली, कि जो प्रिडिक्टर्स हैं वो दे आर नॉट रिलेटेड बिटवीन देमसेल्व्स, दे आर ऑल इंडिपेंडेंट ऑफ ईच अदर, ऑल ऑफ देम आर कोरिलेटेड विद द लेबल, बट बिटवीन देमसेल्व वो सब एक दूसरे से इंडिपेंडेंट है, इसलिए इसको हम नाइव कहते हैं। और इट्स अ फैमिली ऑफ प्रोबेबिलिस्टिक क्लासिफायर्स, तो प्रोबेबिलिस्टिक क्लासिफायर्स वो होते हैं जो कि आपकी क्लास की प्रिडिक्शन करते वक्त प्रोबेबिलिटी आउटपुट करते हैं कि यस क्लास की प्रोबेबिलिटी इतनी है, नो की इतनी है, ऑन की इतनी है, ऑफ की इतनी है, सो दीज आर कॉल्ड प्रोबेबिलिस्टिक क्लासिफायर्स, ठीक है। तो ये नाइव बेस है और लॉजिस्टिक रिग्रेशन है जो कि इस केस में आते हैं, लॉजिस्टिक रिग्रेशन और नाइव बेस, लेकिन बाकी भी अगर आप वो सिग्मॉइड फंक्शन यूज करें ना, सिग्मॉइड, तो सिग्मॉइड फंक्शन के थ्रू हम क्लास की प्रोबेबिलिटीज को आउटपुट करा सकते हैं, लॉजिस्टिक रिग्रेशन बेसिकली यही करता है, तो न्यूरल नेटवर्क के केस में हम वी कैन अगेन हैव दोस प्रोबेबिलिटीज, न्यूरल नेटवर्क अगर आप यूज करेंगे ना, डीप लर्निंग यूज करेंगे, तो एक इमेज के अंदर मैंने इमेज ऑब्जेक्ट्स को डिटेक्ट करना है, एक इमेज के अंदर 6 ऑब्जेक्ट्स हैं, तो वो बताएगा कि ये कैट है, ये माउंटेन है, ये स्काई है, ये है, तो हर एक की प्रोबेबिलिटी बता देगा कि कैट को मैंने डिटेक्ट तो किया है, लेकिन प्रोबेबिलिटी डिटेक्शन की 78% है और 22% नो है कैट के लिए। तो बेसिकली व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट इज अ प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द आउटपुट वेरिएबल इन प्रेडिक्शन, जो प्रेडिक्शंस आ रही हैं उसकी प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन की हम बात कर रहे हैं। अभी तो हम सिर्फ यस नो की बात करते हैं KNN में कि यस आया या नो आया, कितनी दफा आया, तो वो फ्रीक्वेंटिस्ट अप्रोच होती है, फ्रीक्वेंसीज के ऊपर हम चलते हैं,
यहाँ पर हम प्रोबेबिलिस्टिक कर रहे हैं, तो इट सीम्स के दिस इज मोर रोबस्ट, लेकिन इट इज नॉट ऑलवेज नीडेड अनलेस यू आर यूजिंग दैट क्लासिफायर. ठीक है, सो इट यूजेज अ नाइव इंडिपेंडेंस अजम्पशन बिटवीन द फीचर्स. फीचर्स आर द प्रेडिक्टर्स, दे आर अमंग्स द सिंपलेस्ट बेसियन नेटवर्क मॉडल्स. बेसियन नेटवर्क आपने एआई वगैरह में पढ़े होंगे, जिसके अंदर हम ये करते हैं कि आई गॉट थ्री रैंडम वेरिएबल्स और दे आर कनेक्टेड टू ईच अदर थ्रू सम लॉजिकल इन्फ्रेंस के इफ इट रेन्स द ग्रास विल बी वेट, इफ इट इज ह्यूमिड एट नाइट द ग्रास विल बी वेट. तो ग्रास के वेट होने की क्या प्रॉबिलिटी है गिवन दैट इट रेन्ड और गिवन दैट इट वेट. तो इस तरह एक पूरा नेटवर्क बना लेते हैं और इसको आप इन्फ्रेंस कर देंगे कि मुझे नॉलेज है 10-15 चीजों का, तो उसकी वजह से बताओ कि क्या प्रॉबिलिटी है कि आज बारिश हो रही है या ये गीला हुआ बारिश की वजह से हुआ है. तो आई कैन हैव मेनी कनेक्शंस हियर, फॉर एग्जांपल इसका इससे ताल्लुक हो सकता है, यहाँ पे कोई और वेरिएबल होगा वो इससे कनेक्टेड हो सकता है कि कल ये हुआ था परसों ये हुआ था लिहाजा ये रेन हो गई और ये हुआ वो हुआ. तो बेजियन नेटवर्क की एक सिंप्लीफिकेशन जो है वो बेजियन प्रोबेबिलिटी है. ठीक है, कपल्ड विद कर्नल डेंसिटी एस्टिमेशन दे कैन अचीव हायर एक्यूरेसी लेवल्स. ये थोड़ी सी एडवांस बात है. कर्नल डेंसिटी एस्टिमेशन बेसिकली आपकी प्रोबेबिलिटी डेंसिटी एस्टिमेशन की एक टेक्निक है जो कि काफ़ी रोबस्ट किस्म की है. उसके साथ जब आप बेजियन नाइव यूज करते हैं तो इनकी एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी हो जाती है, लेकिन आम तौर पे आया कि ये उसके साइकिटलर्न के अंदर इसकी ऑप्शन है या नहीं है मुझे इसका पता नहीं. KDE का आमतौर पर इस्तेमाल होता है, KDE कर्नल डेंसिटी एस्टिमेशन. ठीक है, अच्छा ये चीज इनकी बड़ी जबरदस्त है कि दे आर हाईली स्केलेबल. राइट, दैट्स द मेन थिंग दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड कि डेटा का साइज बढ़ता चला जाए, लेकिन चूंकि आपने वो इंडिपेंडेंस अजम्पशन ली हुई है तो वो प्रिडिक्टर्स चाहे आपके 40-50 भी हो जाए तो इंडिपेंडेंस अजम्पशन की बेस के ऊपर वो आप फिर भी अच्छी लेवल के ऊपर प्रिडिक्शन जनरेट कर सकते हैं. इवन बिग डेटा के लिए भी मुमकिन है कि कभी कभी नाइव बेस अच्छी परफॉर्मेंस आपको दे दे. एक बात याद रखिएगा, जो चीजें सिंपल चीजें होती है ना उनको मैनेज करना आसान होता है. तो नाइव बेस और KNN सिंपल हैं. तो एक दफा मैंने कोई ब्लॉग पढ़ी थी, उसने कहा था कि पहले इन्हीं दोनों को ट्राई करके देखो, अगर इनके साथ काम चल जाता है तो 100 बिस्मिल्लाह, नहीं है तो फिर आपको कुल्हाड़ा उठा के फिर दोबारा से जमीन खोदनी पड़ेगी. दूसरे अल्फाज में You will have to use logistic regression. अब logistic regression और ये सब चीजों का problem ये है कि आपको LR फिर भी चलो ठीक है, लेकिन जब decision tree की बात आएगी चलो वो भी ठीक है, उसमें आपको tree नजर आ जाएगा, लेकिन you do not have that much control over what is happening inside. तो यहाँ पर आपको अच्छी तरह पता है कि class probabilities किस तरह निकाली जा रही है. ठीक है, requiring a number of parameters which are linear in the number of variables in the learning problem. So, jitne variables honge, utne hi parameters honge. Bayesian naive base ke. Wo parameters kaun se honge, abhi bata dete hain. Theek hai, kyunki conditional assumption banti hai na, probability of a class given a column x1. That's one thing that we have, that's the prediction basically. Ke what is the probability of class equals to yes given x1? Right? और चूंकि एक्स गिवन x1 एंड x2 एंड x3 अगर मैं तीन प्रेडिक्टर्स यूज कर रहा हूं तो व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ क्लास इक्वल्स टू यस. तो वन ऑफ द थिंग्स इसको हम पोस्टीरियर कहते हैं. तो पोस्टीरियर को करने के लिए मुझे ये अब ये x1 x2 x3 चूंकि इंडिपेंडेंट है तो मैं चेन रूल के थ्रू इसको ब्रेकअप करता हूँ, लेकिन चेन रूल में बहुत सारी चीजें बाहर आ जाती हैं क्योंकि वो इंडिपेंडेंट है, तो सिर्फ एक ही टर्म बेसिकली बाकी रह जाती है. तो जितने पैरामीटर्स होंगे उतनी ही वो टर्म्स होंगी, इसलिए उसने ये बात लिखी हुई यहाँ पे. अभी देखते हैं उसकी एग्जांपल. मैक्सिमम लाइक्लीहुड ट्रेनिंग कैन बी डन बाय एवैल्यूएटिंग अ क्लोज्ड फॉर्म एक्सप्रेशन. क्लोज्ड फॉर्म एक्सप्रेशन इज अ स्पेशल एक्सप्रेशन टू सॉल्व थिंग्स. ठीक है, तो मैक्सिमम लाइक्लीहुड इसमें हम ऐसा डायरेक्टली अप्लाई नहीं करते, हम इसमें फ्रीक्वेंसी पे चलते हैं. Estimate the probability distribution, we simply use counts.
ऑफ द डिफरेंट कॉम्बिनेशंस ऑफ वेरिएबल्स व्हिच आर ऑकरिंग. लेकिन हम एमएलई के थ्रू भी कर सकते हैं और उसका अपना तरीका होगा, आप चाहें तो आप कर सकते हैं. व्हिच टेक्स लीनियर टाइम rather than by expensive iterative approximation as used by many other types of classifiers. तो अगर हम इसमें MLE की टेक्निक यूज करें इन पैरामीटर्स की वैल्यूज को एस्टिमेट करने के लिए, तो फिर जो है वो क्या कहते हैं, इट कैन वर्क आउट वेरी क्विकली. मैक्सिमाइजर्स को पता ही है ना कि यू ट्राई आउट डिफरेंट वैल्यूज व्हिच मैक्सिमाइजेस द मैक्सिमाइजेस व्हाट द लाइक्लीहुड ऑफ द क्लास बीइंग यस. You are try out different values of this. तो हमारे यहाँ नाइव बेस में हम लोग जो पढ़ते हैं आमतौर पर एकेडमिक्स, तो वो ये होता है कि P C equals to Y given the variables is basically calculated through frequency counts. So I don't know कि whether we can equate that with maximum likelihood. Maximum likelihood training का जरा मामला थोड़ा सा different होता है. So we'll have to see कि Bayesian के अंदर ये चीज कैसे आ सकती है, इसका भी इलम नहीं है. ठीक है, या मुझे याद नहीं आ रहा. इसको हम सिंपल भी कहते हैं, इंडिपेंडेंस भी कहते हैं, ब्ला ब्ला ब्ला. अच्छा, बेजियन मेथड इज समथिंग एल्स. बेजियन हम लोग जो नाइव बेस करेंगे वो हम फ्रीक्वेंटिस्ट अप्रोच पे करेंगे, फ्रीक्वेंसीज की बेस पे जाएंगे. एक प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच है जिसको हम कहते हैं बेजियन माइंडसेट. बेजियन माइंडसेट ये होता है कि अगर कोई हाइपोथेसिस है तो उस हाइपोथेसिस के ऑकर होने का क्या चांस है. तो हाइपोथेसिस के ऑकर करने की प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, कि probability distribution hypothesis की मेरी क्या है, वो एक Bayesian, उनका जो probability का concept है ना वो different हो जाता है थोड़ा सा. हम लोग counts की base पे calculate करते हैं और आप भी ये करेंगे, लेकिन जो Bayesian वाले लोग हैं वो basically जो probability distribution के concept को इस्तेमाल करते हैं. ठीक है, ये लिखा हुआ ना कि expected value, they use the concept of expected value. हम लोग तो करते हैं occurrence divided by total. वो एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालते हैं फॉर ऑफ अ पर्टिकुलर इवेंट. एक्सपेक्टेड वैल्यू, एक्सपेक्टेड वैल्यू का मतलब है कि आपको उसकी प्रोबेबिलिटी पता होनी चाहिए और एक्चुअल वैल्यू पता होनी चाहिए. तो इट्स अ सॉर्ट ऑफ अ डिफरेंट माइंडसेट, द बेजियन माइंडसेट. तो उससे ये अलग चीज है, नाइव बेस एक अलग चीज है, बेजियन माइंडसेट एक अलग चीज है. सही है, तो ये चीज देखने की है. तो अभी इसमें तो इसके अंदर हम रिग्रेशन नहीं कर सकते, विच इज ऑब्वियस. अब साइकिल लर्न वालों ने कोई जबरदस्ती कोई चीज दीवार में जबरदस्ती की डाल दिया हो वो एक अलग बात है कि अगर आप चाहें तो आप कुछ आगे पीछे कर सकते, मुझे इसका पता नहीं है. लेकिन हमें चूंकि क्लास प्रोबेबिलिटीज निकालनी है तो इट माइट नॉट बी दैट मच सिंपल. कहने को तो आप कर सकते हैं लेकिन फिर तो बहुत सारे पेयर्स बन जाएंगे कि अगर मैं निकाल रहा हूँ प्रोबेबिलिटी ऑफ क्लास इज गिवन दिस गिवन दिस एट्रीब्यूट्स, तो फिर तो क्लास इक्वल्स टू 1 2 3 4 5 6, फिर तो देर आर मिलियंस ऑफ पॉसिबल वैल्यूज. तो ये तो काम बहुत खराब हो जाएगा फिर. तो डज नॉट मेक सेंस टू यूज रिग्रेशन. बहरहाल देर इज अ फीचर कि आपके पास वेक्टर्स होते हैं वेयर द क्लास लेबल्स आर ड्रॉन फ्रॉम सम फाइनाइट सेट. जाहिर सी बात है फाइनाइट ट्रेनिंग सेट फाइनाइट होता है आपका. देर इज नॉट अ सिंगल एल्गोरिथम फॉर ट्रेनिंग सच अ क्लासिफायर बट अ फैमिली ऑफ एल्गोरिथम्स बेस्ड ऑन अ कॉमन प्रिंसिपल. और वो कॉमन प्रिंसिपल क्या है कि सारे जो फीचर्स हैं या प्रेडिक्टर्स हैं एक दूसरे से इंडिपेंडेंट है. अब हम लोग जो एल्गोरिथम यूज करेंगे वो फ्रीक्वेंटेस्ट एल्गोरिथम है, बेजियन फार्मूला को यूज करके, बेज के फार्मूला को यूज करके जो हम पोस्टीरियर निकालेंगे वो फ्रीक्वेंटेस्ट अप्रोच है. सिंपल, हम आप एग्जाम में भी हल कर सकते हैं उसको, उतना मुश्किल काम नहीं है. ठीक है, और ये उन्होंने खैर एग्जांपल दी है कि फ्रूट में अगर आपके पास रेड कलर है, राउंड है और डायमीटर है, ये तीन इनपुट एट्रीब्यूट्स हैं जो फ्रूट को डिफाइन करते हैं, तो ये तीनों का आपस में दूसरे से कोई ताल्लुक नहीं है. वैसे तो यहाँ ताल्लुक बनता भी नहीं है. ठीक है, लेकिन ऐसा होता नहीं, जैसे किसी ने सवाल पूछा था कि कॉलम डी इक्वल्स टू ए प्लस बी प्लस सी व्हाटएवर, तो ऐसा होता नहीं है. ठीक है, ये लिखा हुआ ना कि फॉर सम टाइप ऑफ प्रोबेबिलिटी मॉडल्स नाइव बेस कैन बी ट्रेन्ड वेरी एफिशिएंटली फॉर सुपरवाइज्ड लर्निंग. यू डोंट नो दैट ऐसा होता है. इन मेनी एप्लीकेशंस पैरामीटर एस्टिमेशन फॉर नाइव बेस यूजेस द मेथड ऑफ मैक्सिमम लाइक्लीहुड. अब हो सकता है कि जो पाइथन की इम्प्लीमेंटेशन है वो एमएलई के थ्रू करती हो, हम तो पढ़ाई के लिए वो कर रहे हैं ना काउंट्स का. अब हमें नहीं पता कि अंदर से वो काउंट्स भी एमएलई के जुमरे में डाल दे,
वो हमें फिर उसका कोड जाके देखना पड़ेगा कि MLE के थ्रू अप्लाई कर रहा है कि नहीं कर रहा, उसके अप्रोच MLE बेस्ड है कि नहीं है. इन अदर वर्ड्स वी कैन वर्क विद नाइव बेस विदाउट एक्सेप्टिंग द बेसियन प्रोबेबिलिटी, जो हम ऊपर बात कर सकते हैं. बेसियन प्रोबेबिलिटी एक अलग चीज है, ठीक है. Despite their naive design and apparently oversimplified, naive Bayes have worked quite well in many complex real-world situations. In 2004, an analysis of the Bayesian classification problem showed that there are sound theoretical reasons for the apparently implausible efficacy of naive Bayes classification. अब ये paper है, 2004 का paper है, और even autoencoders के अंदर, deep learning के अंदर भी हम ये जो Bayesian probability का जो concept है ना, ये हम इस्तेमाल कर रहे हैं. एक ऑटो इनकोडर्स की एक टाइप निकली है, बेजियन ऑटो इनकोडर्स. अब मुझे अभी याद नहीं है कि वो बेजियन क्यों कह रहे हैं उसको, लेकिन हम ऑटो इनकोडर्स को मशीन लर्निंग के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं. उसमें हम ये बेजियन प्रोबेबिलिटी का कॉन्सेप्ट यूज कर रहे हैं टू बेसिकली ट्यून डीप लर्निंग. डीप लर्निंग को ट्यून करने के लिए हम बेजियन प्रोबेबिलिटी का जो है ना कॉन्सेप्ट जो है ना वो इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है. ये चीज है. तो वो फिर एक एडवांस टॉपिक है. बहरहाल कॉम्प्रिहेंसिव कंपैरिजन विद अदर एल्गोरिथम्स शो दैट बेसियन क्लासिफिकेशन आउट परफॉर्म्ड बाय अदर अप्रोचेस सच एज बूस्टेड ट्रीज और रैंडम फॉरेस्ट. तो बूस्टेड ट्री रैंडम फॉरेस्ट तो दूसरों को भी आउट परफॉर्म कर देंगे, बेसियन को थोड़ी सिर्फ करेंगे, वो तो SVM को भी कर देंगे बहुत सारे केसेस में, लॉजिस्टिक रेशन को भी कर देंगे, सिंपल न्यूरल नेटवर्क को भी कर देंगे. तो ये तो खैर ये तो नॉर्मल मेथड्स भी नहीं, तो अनसॉल्व मेथड्स है. तो अब कोई कुछ कह नहीं सकता, बस ये कि आपको करके देखना होगा. एडवांटेज ये है कि यू नीड ओनली अ स्मॉल अमाउंट ऑफ डेटा. सॉरी अबाउट दैट. टू एस्टिमेट द पैरामीटर्स नेसेसरी फॉर क्लासिफिकेशन. तो पैरामीटर्स ज्यादा ना ही हो तो बेहतर है. हम कह तो रहे हैं 40 पे, लेकिन वो जो बैंकरप्टसी वाला है ना उस पर पता चलेगा अब बेसियन की क्या परफॉर्मेंस आती है. We'll have to see. अच्छा, जो बेस रूल है, जो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का हमारा मॉडल है, वो ये हमें ये चीज मालूम करी, मैं आपको बता चुका हूं. तो प्रिडिक्शन का मतलब क्या है? दो क्लासें हैं, प्रोबेबिलिटी ऑफ क्लास इक्वल्स टू यस गिवन द सेट ऑफ माई प्रिडिक्टर्स and probability of class equals to no given the set. Obviously ये 1 minus होंगी दूसरे के, नहीं दूसरे के 1 minus नहीं होंगी. I don't know के 1 minus होंगे, भूल गया हूँ. Maybe 1 minus हो. Conditional probability के अंदर आपको याद है 1 minus rule लगता है? Does anybody remember? हाँ तो हाँ होंगे, ठीक है ठीक है, देख लेंगे, देख लीजिएगा. वैसे मुझे आप लोगों पे छोड़ रहा हूँ मैं बहुत कुछ, क्या ख्याल है? तो बहरहाल ये चीज हमें, दिस इज कॉल्ड द पोस्टीरियर, और यही चीज उसने यहाँ लिखी हुई है. के का मतलब है के इज द नंबर ऑफ क्लासेस पॉसिबल आउटकम्स फॉर क्लासेस सी के, ठीक है. तो जाहिर सी बात है, इसमें जो प्रॉबिलिटी ज्यादा होगी वो मेरी प्रेडिक्शन बन जाएगी, ठीक है. द प्रॉब्लम विद अदर फॉर्मेशन इज दैट इफ द नंबर ऑफ फीचर्स एन इज लार्ज और इफ अ फीचर कैन टेक ऑन अ लार्ज नंबर ऑफ वैल्यूज, cardinality बहुत हाई है, then basing such a model on probability tables is infeasible. वरना तो बहुत ज्यादा आपको calculations करनी पड़ेंगी. We therefore reformulate this to use the Bayes theorem. अब Bayes theorem में भी हम probabilities ही निकाल रहे होते हैं count करके, लेकिन इससे तो करने से लाख दर्जे बेहतर कि मैं अपने data को मैं देखूं और डेटा से मैं ये कैलकुलेट कर सकता हूं. लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अगर एक्स की किसी भी वेरिएबल की कार्डिनलिटी ज्यादा हुई, एक्स की कार्डिनलिटी किसी भी वेरिएबल की अगर ज्यादा हुई या फिर नंबर ऑफ वेरिएबल्स मेरे बहुत ज्यादा हुए तो मैं फंस जाऊंगा. वैसे इसमें तो हम स्ट्रिंग वेरिएबल्स यूज कर सकते हैं, राइट? नाइव बेस के अंदर इनपुट पे स्ट्रिंग वेरिएबल्स हम डाल सकते हैं ना. नाइव बेस में तो रिस्ट्रिक्शन नहीं होनी चाहिए, क्योंकि नाइव बेस में तो अगर मैं हर चीज को इंटीजर कर दूंगा तो ये तो बेड़ा वर्क हो जाएगा. उसके लिए देन आई विल हैव टू यूज गॉसियन नाइव बेस, नॉट द नॉर्मल नाइव बेस. गॉसियन नाइव बेस ये करेगा कि वो ये जो हम यहाँ पे काउंट्स कैलकुलेट करना चाह रहे हैं वो फिर स्टैंडर्ड डेविएशन और वेरियंस पे चला जाएगा उस कॉलम की. अभी आते हैं उसकी तरफ, उसको अभी आप छोड़ दें.
तो नबुल आप ये है कि rather than calculating probability tables ourselves to calculate this probability, बेहतर ये है कि मैं इसको बेस थ्योरम से सॉल्व करूं। ये उसका मतलब क्या है कि अगर मेरे पास ट्रेनिंग डेटा दिया हुआ है तो ये प्रोबेबिलिटी मैं ट्रेनिंग डेटा से कैलकुलेट कर सकता हूं, लेकिन वो कह ही रहा है कि अगर आपके पास किसी वेरिएबल की वैल्यूज बहुत ज्यादा आती हैं या वेरिएबल्स बहुत ज्यादा है तो आप हर चीज की प्रोबेबिलिटी निकालने बैठेंगे, तो इसका तो मतलब ये है कि इस तरह के कॉम्बिनेशन मेरे पास हजारों बन जाएंगे, तो मैं क्या हजारों प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करूंगा? नामुमकिन है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं कहूं कि प्रोबेबिलिटी ऑफ C equals to yes given x1 equals to 1, x1 equals to a और this equals to this, this equals to this. अब x की वैल्यू a से लेके y तक जा रही, तो क्यों मुझे सबके प्रॉबिलिटी टेबल बनाने पड़ जाएंगे? फिर a में मुझे हजारों बन जाएंगे मेरे, तो सैकड़ों बन जाएंगे। क्या ख्याल है? तो ये अप्रोच हमारे स्टेटिस्टिकली अप्रोच, इतने टेबल्स बनाना ऑटोमेट करके भी मेरे बस की बात नहीं है, ठीक है? तो इसलिए जो है ना बेहतर यही है कि हम डाइव बेस यूज कर लें, सॉरी बेस थ्योरम इस्तेमाल कर लें। बेस थ्योरम क्या है? दिस इज द बेस थ्योरम, और ये आप लोगों को पता ही है। बेसिकली बेस थ्योरम ये है, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए गिवन बी इक्वल्स टू प्रोबेबिलिटी ऑफ बी गिवन ए इनटू प्रोबेबिलिटी ऑफ ए और डिवाइडेड बाय प्रोबेबिलिटी ऑफ बी। ये बेसिकली है ए गिवन बी इनटू बी इक्वल्स टू बी गिवन ए इनटू ए। ये बेसिकली बेस थ्योरम ये है, और ये उसने निकाला था एक्सपेरिमेंट करके जो भी है। अब हम इसको क्लासिफिकेशन के जुमरे में डाल देते हैं। तो जब हम जुमरे में डालते हैं तो ये दिस इज व्हाट आई वांट टू एस्टिमेट, ये वही चीज है जो हमने यहां लिखी थी। इसको हम कहते हैं पोस्टीरियर, इसको हम कहते हैं प्रायर। प्रायर का मतलब है ये प्रायर नॉलेज है मेरे पास। तो अगर मैं सी मेरी यस है तो व्हाट इज प्रोबेबिलिटी ऑफ सी इक्वल्स टू यस, वो मैं सिंपली मैं पूरे ट्रेनिंग सेट में देखूंगा कि सी यस कितनी दफा आया, नो कितनी दफा आया। तो 100 रोज में से अगर 60 दफा यस आया तो पी सी यस इज 60%। इसको हम प्रायर नॉलेज कहते हैं, ठीक है? ये मेरा लाइकलीहुड है और दिस इज वेयर वी आर ब्रिंगिंग इन द मैक्सिमम लाइकलीहुड एस्टिमेशन, ठीक है? और ये लाइकलीहुड भी मैं बेसिकली एस्टिमेट करता हूँ टेबल से, ट्रेनिंग डेटा से। प्रोबेबिलिटी ऑफ X given C, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जो आपके पास ट्रेनिंग डेटा आया है, जो पूरा वेक्टर आया है, उसमें हर फीचर की कुछ वैल्यू आ रही है ना, तो इट्स अ वैल्यू ऑफ फीचर वेक्टर्स, इट्स अ वेक्टर ऑफ फीचर वैल्यू, सॉरी। अगर तीन इनपुट वेरिएबल्स हैं x1, x2, x3, तो एक इनपुट वेक्टर क्या होगा? x1 equals to this, x2 equals to this, x3 equals to this. ये मेरे पास इनपुट वेक्टर है, राइट? अब वो क्या कह रहा है कि इसकी प्रोबेबिलिटी निकालो विद रिस्पेक्ट टू सी के। तो मैं क्या करूंगा कि मैं ट्रेनिंग सेट पे देखूं कि सी के कहां कहां पर आया, सी यस कहां पर आया। अब सी यस के अंदर मैं निकालूंगा कि x1 x2 x3 उन वैल्यूज के साथ कितनी दफा ऑकर किया उन तमाम में से। ये सी के आए कितनी दफा है? 50 दफा आया। उस 50 दफा में x1 x2 x3 इस कॉम्बिनेशन के साथ कितना आया? 6 दफा आया। तो क्या प्रोबेबिलिटी होगी, लाइकलीहुड क्या हो गया? 6/50। तो है तो काउंट ही, लेकिन ये लाइकलीहुड के उस डोमेन में एंटर हो जाता है। अब मुमकिन है कि इंप्लीमेंटेशन लोग किसी और तरीके से कर रहे हो, ये अब मुझे इसका पता नहीं है कि कैन वी हैव सम अदर वे ऑफ एस्टिमेटिंग द लाइकलीहुड। वी वांट टू एस्टिमेट द लाइकलीहुड, यस वी वांट टू मैक्सिमाइज दिस। तो डज द एल्गोरिथम जो कि नाइव उसके साइकेट के पास है, डज इट अप्लाई सम अदर अप्रोच? ये हमें पता नहीं, उसका कोड देखना पड़ेगा। फिलहाल तो हम काउंट से निकाल रहे हैं उसको, ठीक है? और ये जो चीज है प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स, इसको हम कहते हैं एविडेंस। तो ये किस तरह निकलता है कि इसको आप इस तरह निकाल लें कि प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स गिवन सी इनटू, यानी जितनी क्लासेस हैं, प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स गिवन सी इक्वल्स टू यस इनटू प्रोबेबिलिटी ऑफ सी इक्वल्स टू यस प्लस प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स गिवन सी इक्वल्स टू नो इनटू प्रोबेबिलिटी ऑफ सी इक्वल्स टू नो। अगर कोई तीन लेबल्स होते तो उसमें हम एक और तीसरा भी ऐड कर देते, ठीक है? लेकिन अब चूंकि probability of x, इसको हम क्या कह रहे हैं? evidence क्या है कि x को c equals to yes into probability of yes plus
x given c equals to, क्योंकि दो क्लास है ना, तो मैं दोनों के पर ऐड कर रहा हूँ, दोनों को अलग अलग देख रहा हूँ, दोनों एक दूसरे से इंडिपेंडेंट है, दो क्लास का यस से आपस में तो कोई कोरिलेशन नहीं है, तो दोनों इंडिपेंडेंट है, मैं इसलिए ऐड कर सकता हूँ ये। लेकिन हम इसको कैलकुलेट इसलिए नहीं करते क्योंकि मैं ओवरऑल में क्या कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ प्रोबेबिलिटी ऑफ c equals to yes given x1 x2 x3 या वेरिएबल x हम कह देते हैं, वेक्टर x, वेक्टर x फॉर्मेट को यूज कर लेते हैं, ठीक है, equals to prior into likelihood over evidence or probability of c equals to no given x1 x2 x3 equals to prior into likelihood over evidence। तो evidence तो दोनों केसेस में सेम होगा क्योंकि x तो वही है ना, x तो सेम है, तो x सेम है और उसकी डिस्ट्रीब्यूशन तो इसलिए मैं इसका आप करना चाहें तो करें, तो दोनों मुझे तो प्रोबेबिलिटीज को आपस में कंपेयर करना है ना, तो वो तो दोनों मैं आई जस्ट फोकस ऑन द न्यूमरेटर, तो इसलिए एविडेंस को एस्टिमेट करने की जरूरत नहीं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि एविडेंस कैसे एस्टिमेट होता है। जब भी कोई प्रोबेबिलिटी आपने एस्टिमेट करनी हो तो जो भी उसके कंडीशनल की जितनी वैल्यूज आती है उनको आप ऐड करके चले जाएंगे तो वो आप उसको करते हैं। It's solving a big problem using its different parts. ये conditional के हिसाब से हम independently add करते चले जाते हैं तो वो आपकी probability estimate हो जाती है। सही है? तो ये वो उसका तरीका था, तो we just focus on the prior. Prior तो बच्चों वाली चीज है, prior क्या है, prior कैसे निकालेंगे वो मैं आपको बता दिए, ठीक है, ये पूरा मेरा ट्रेनिंग डेटा है और उसके अंदर let's say 1000 rows है, तो 700 रोज में यस आ रहा है और 300 में नो आ रहा है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ सी इक्वल्स टू यस क्या हो गया 70%, खत्म हो गई बात। तो यहाँ पे ये चीज 0.7 हो जाएगी, यहाँ पे ये चीज 0.3 हो जाएगी, पता ये मुसीबत है जो कि मैंने कैलकुलेट करनी है, तो ये इसके लिए हम फिलहाल तो हम वही काउंट्स वाली अप्रोच पे हम जा सकते हैं। So I hope that this thing is now clear. In practice, there is only interest in the numerator of that fraction because the denominator gets cancelled out. So numerator जो actually ये जो चीज़ है ये अब वो थोड़ा सा उसको चीज़ों को वो complicate कर रहा है, वो कह रहा है कि this is actually the joint probability model. So this is equals to prior into likelihood. वो ये वही असल में चेन रूल्स है, उसको ब्रेकअप भाई आपको क्या चीज चाहिए इकट्ठे करके लिख लो, सी कैलकुलेट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, जॉइंट है ना उनका, जॉइंट क्यों है, क्योंकि प्रेडिक्टर्स एक चीज है, लेबल एक चीज है, वो जॉइंट है आपस में, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन तो मैंने सबकी इकट्ठी देखनी है ना, तो वो उस जॉइंट को सॉल्व करने के लिए हमने उसको प्रायर लाइक्लीहुड में तोड़ दिया, ये उसका वो है। तो इसमें अगर हम चेन रूल लगाते हैं, इसको बहुत डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर मैं इस चीज को ब्रेकअप करता हूँ चेन रूल में, so I write it like this, I write it like this, और उसके लिए फिर मैं एक एक पोर्शन को अलग करता हूँ, x1 given this into probability of the conditional, ठीक है। अच्छा, इसको मजीद ब्रेकअप करने के लिए अब इसको मैंने ब्रेकअप किया, x2 given the other one into probability of this, तो इसको ब्रेकअप करते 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 I get something like this. तो ये कि वो भी इसमें भी सारी terms आपको जाहिर सी बात है नहीं मिलेंगी, x1 given x2, x2 given x3, तो this given x1, लेकिन अब हो क्या रहा है कि x1 given x2 तो है ही नहीं, क्योंकि हम तो कह रहे हैं इंडिपेंडेंट है, ठीक है, तो प्रॉबिलिटी ऑफ x1 given x2 is basically x1, क्योंकि वो तो इंडिपेंडेंट x2 से, तो उसको x1 को फर्क ही नहीं पड़ेगा, x2 given x3 is basically probability of x2, ठीक है, तो इस तरह करते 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 बट वी गेट इन द एंड इज के इसकी अब ज्यादा तफसील में नहीं जा रहा कि दिस इज व्हाट वी हैव टू एस्टिमेट दिस, इट बिकम्स लाइक दिस, ये जॉइंट जो पूरा था वो बेसिकली बीच के सारे वेरिएबल कट गए और हर प्रेडिक्टर का ताल्लुक सिर्फ अपनी क्लास के साथ हो गया, बीच की सारी प्रोबेबिलिटीज हमारी कैंसिल आउट होगी, वन से रिप्लेस हो गई जो भी हैं, या वो कहीं नॉन एग्जिस्टेंट है, ठीक है, तो x1 given c1 into x2 given c2 into x3 given c3, इस तरह से वो आपकी पूरी चीज है, और यही चीज आपकी यहाँ पर ये जो जॉइंट था,
this is basically ये जो prior into likelihood is proportional to this prior into this likelihood ये probability of the first at feature given that c. तो अब मैं देखूंगा कि first feature की उसने क्या value मांगी है test के अंदर ना test data में पता चला x1 की value yes है तो मैं देखूंगा कि c yes के साथ x1 yes कितनी दफा आ रहा है total yes कितनी दफा आ रहा है और उसके अंदर से x1 yes कितनी दफा आ रहा है वो मैं उसमें डाल दूंगा multiplied by x2 multiplied by x3 आगे समझ अच्छा अब इसकी हम एक देख लेते हैं अच्छा एक बात बताएं ये प्रोपोर्शनल क्यों है इक्वल टू क्यों नहीं है हम तो इक्वल टू कर रहे हैं ना व्हाई इट इज व्हाई इज ही सेइंग प्रोपोर्शनल हाँ वो एविडेंस से डिवाइड होके पूरा फॉर्मूला बन रहा था तो अभी तो हम प्रोपोर्शनली ही बात करेंगे तो एविडेंस से अब वो आप करना चाहते कर ले बेसिकली आपको दिस इस पे आपको फोकस करना है दो के आपको समझ तो आ गई है ठीक है तो ये डिसीजन रूल है कि आर्ग मैक्स मैक्सिमम जो प्रोबेबिलिटी आएगी वो आपकी क्लास आउटपुट कर देगा ठीक है अच्छा अब हमारा प्रॉब्लम ये है कि अगर हमारा इनपुट डेटा चले इसकी पहले एग्जांपल कर लेते हैं ये अब आपकी एग्जांपल है ये देखें पर्सन मेल और फीमेल प्रेडिक्शन करनी है कि क्या है गिवन द हाइट एंड वेट एंड फुट साइज पैर तो देखेंगे वो तो लात ही पड़ जाएगी ठीक फुट साइज वेट और हाइट अब ये तीन चीजें अब आप बताओ कि भाई ये लेडीज हैं या जेंट्स हैं ठीक है अब मसला ये है कि यहाँ पर ये मैंने आपको बताया था कि ये जो वैल्यूज हैं ये सारी नंबर्स हैं तो अगर मैं इस तरह की कोई चीज लिखता हूं कि प्रोबेबिलिटी गिवन मेल गिवन एक्स वन इक्वल्स टू लेट्स से 5.99 कॉमा वाई वन ये मेरा टेस्ट डेटा सेट है सॉरी एक्स एक्स टू जो वेट है इक्वल्स टू 200 कॉमा एक्स थ्री इक्वल्स टू 13 टेस्ट डेटा सेट है टेस्ट रो आ गई पूरी अब निकालो अब मसला ये है कि अगर मैं लाइकलीहुड उस अप्रोच में निकालूंगा जिस अप्रोच में मैं निकालना चाह रहा हूं तो ये तो हजारों नंबर्स आ सकते हैं तो आई कैनॉट हैव दैट काउंट बेस्ड अप्रोच हियर इस बात को समझे क्योंकि इस तरह तो x1 में तो हजारों वैल्यूज आ सकती है ना तो मैं किस किस का काउंट निकालता फिरूंगा और 5.99 तो वहां पे है ही नहीं ट्रेनिंग डेटा में 5.9 ट्रेनिंग डेटा में कभी था ही नहीं तो वो आप कैसे निकालेगा ये लेबल थोड़ी है कोई कैटेगोरिकल वैल्यू थोड़ी है ये समझ में आ रही बात की मैं क्या कहने जा रहा हूँ तो जो गॉसियन नाइव बेस है वो ये करता है कि वो यहां पर एस्टिमेशन करेगा विद रिस्पेक्ट टू द प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ दिस कॉलम गॉसियन नाइव बेस इन तीनों कॉलम्स की प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन निकालेगा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन एस्टिमेट करने के बाद इनका वेरियंस और मीन क्योंकि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में यही दो पैरामीटर्स होते हैं वेरियंस और मीन के ऊपर मेरा कर्व डिफाइन हो गया तीनों का अब उस कर्व की इक्वेशन को यूज करेगा इस लाइकलीहुड को सॉल्व करने बस ये चीज आप लोग याद रखें कि आई विल एस्टिमेट दिस थिंग एंड मेल गिवन दिस एंड मेल गिवन दिस आई विल मल्टीप्लाई देम बेस्ड ऑन द नॉर्मलाइज्ड प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशंस ऑफ दीज थ्री वेरिएबल्स ये गॉसियन नाइव बेस ये काम करता है तो अगर आपने स्टैंडर्ड स्केलर यूज किया है तो आप नॉर्मल नाइव बेस नहीं यूज करेंगे आप गॉसियन नाइव बेस यूज करेंगे ठीक है और अगर आपने स्टैंडर्ड स्केलर नहीं यूज किया अगर आपने कोई नॉमिनल किस्म का कोई मैपिंग की है 1, 0, 2, 3, 4 तो आप मल्टीनोमियल नाइव बेस यूज करेंगे जैसे मैं कैटेगरीज को नंबर असाइन कर देता हूँ तो आप मल्टीनोमियल नाइव बेस यूज करेंगे ये दो ज्यादा इस्तेमाल हो रहे हैं अगर आपके पास बाइनरी वेरिएबल्स हैं तो आप बर्नौली नाइव बेस यूज करेंगे तो ये तीनों ऑप्शंस आपके पास मेरा ख्याल में साइकिट में मौजूद है बहरहाल इसको एक टेस्ट डेटा सेट देखते हैं अब ये उसने पहले क्या किया उसने पहले ही एस्टिमेशन कर ली देखें मीन वेरियंस हाइट मीन वेरियंस ये अब ये उसने नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन पहले से निकाल के रख ली ट्रेनिंग फेज में ये ट्रेनिंग फेज में यही हो रहा है बेसिकली ठीक है और इसी तरह आपने फीमेल्स के लिए भी वो कर ली ये आपने बेसिकली अपना लाइकलीहुड का हिसाब किताब बराबर कर ठीक है अब आपके पास आ गए लेट्स से कि इक्वी प्रोबेबल है क्योंकि चार मेल है चार फीमेल है तो प्रोबेबिलिटी ऑफ सी फीमेल
0.5, cmail 0.5, ठीक है, ये वो आ गया, ठीक है, प्रायर प्रोबेबिलिटी तो अब निकल गया। अब ये चीज आपके पास आ गई, ये टेस्ट डेटा सेट आ गया 6138, और 6138 आप देख रहे हैं कि यहाँ पे कहीं भी मौजूद नहीं है इकट्ठे कॉम्बिनेशन में, 6 है, 130 है, या 8 यहाँ पर बराबर तो नहीं है ना वो, तो अब ये अलग। अब क्या वो करेगा, यहाँ पर इस तरह वो लिख रहा है प्रोबेबिलिटी, सॉरी पोस्टीरियर ऑफ मेल, यानी कि पोस्टीरियर टू जो क्लास है, मेल हाइट, मेल वेट, मेल फुट साइज, मेल ओवर एविडेंस, ये प्रॉपर्टी ऑफ द क्लास इनटू दैट, वो जो हम इंडिपेंडेंट कर रहे थे कि मेल हाइट गिवन, एक्स गिवन मेल, वेट गिवन मेल, और क्योंकि मेल क्लास है ना तो एक्स गिवन, एक्स वन गिवन मेल, एक्स टू गिवन मेल, और मल्टीप्लाई करते हैं, यही तो है वो जो प्रोडक्ट रूल हमने देखा। तो अब ये, अब आप हाइट गिवन मेल कैसे निकालेंगे भाई, एविडेंस तो देखें, अब उसे यही काम कर रहा है, प्रोबेबिलिटी ऑफ ये क्लास के हिसाब से ले रहा है उसको, हाँ ये वही चीज है, हाँ क्लास के हिसाब से ले रहा है। मैंने क्या किया था यहाँ पे, एक्स गिवन दिस, हाँ हाइट गिवन मेल है ना, अच्छा उसने तीनों के लिए लिया ना उसने, ठीक है, तो ये सही वही कहता है, ठीक है। अच्छा अब वो क्या कर रहा है, अब मैंने क्या निकालना है, हाइट गिवन मेल, हाइट गिवन मेल में वो क्या कर रहा है, वो ये देखें नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन यूज कर रहा है, और इसमें क्या वैल्यूज प्लग इन कर रहा है, जो के हाइट की थी मेल की, मेल की हाइट की क्या थी, 5.855, 3.50, ठीक है, तो ये आ गया वेयर म्यू इक्वल्स टू 5.855 और सिग्मा स्क्वायर इक्वल्स टू 3, ये ऊपर लिखा हुआ है। अब उसमें मैंने क्या प्लग इन किया, 6, ये जो यहां पर आया 6, तो क्या आ गया भाई साहब 1.5789, प्रोबेबिलिटी 1.5 कैसे हो गई। नोट दैट द वैल्यू ग्रेटर देन 1 इज ओके हियर बिकॉज इट इज अ, अच्छा इट इज अ प्रोबेबिलिटी डेंसिटी रादर देन अ प्रोबेबिलिटी, सिंगल प्रोबेबिलिटी वैल्यू, डेंसिटी तो वो अपने रेंज के हिसाब से पूरी डेंसिटी कर्व बनाते हैं ना, तो ये हमारे लिए इतना प्रॉब्लम नहीं है बिकॉज हाइट इज अ कंटिन्यूअस वेरिएबल। इसी तरह आप निकालते चले जाए बाकी सबके ब्ला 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 ब्ला, और जब आप इसका पोस्टीरियर निकालेंगे तो 6.1984 और इसका आएगा दिस, तो ऑब्वियसली ये वी प्रेडिक्ट द सैंपल इज फील, क्योंकि ये प्रोबेबिलिटी जो आ रही है लाइक पोस्टीरियर प्रायर इनटू लाइक्लीहुड, वो ये कम है एज कंपेयर टू दैट, मेल्स के लिए कम आ रही है, इसके लिए 21-4 आ रहा है, सो देयरफॉर हम कहेंगे कि ये फीमेल है, वरना आप कभी गुमान भी नहीं कर सकते इसको मालूम करने का। सो दैट इज व्हाट द गॉसियन नाइव बेस इज डूइंग बेसिकली, और इसकी जो ज्यादा जो ये जो मल्टीनोमियल नाइव बेस है, this is the Bernoulli naive base and this is the multinomial naive base, iska taluq us cheez ka jo maine aapko bataya hai ki ye basically jo calculate aap dekhe na iske andar likelihood function is format mein aa raha hai as given c ke, ye bata sakte hai zara koi akalmand aadmi se bataye ki yahan pe kya ho raha hai, to mujhe pata nahi hai yahan par wo kya banata hai, a feature vector x is then a histogram with xi counting number of times event I was observed in a particular instance, this is the event model typically used for document classification with events representing the occurrence of word in a single document, see backwards is in the diagrams of a histogram x is given by, ye ab wo ye keh raha hai ki document classification mein ye cheez zyada istemal hogi कि जिसके अंदर हम इतनी आराम से स्टैंडर्ड स्केलर पे नहीं जा सकते, बट एक वर्ड ऑकर कर रहा है अमॉन्ग्स मेनी डिफरेंट वर्ड्स, और लाखों अल्फाज हैं जिसमें एक वर्ड ऑकर कर रहा है, तो उसमें जो है ना उस वर्ड की ऑकरेंस जो फ्रीक्वेंसी है वो बेसिकली आपको क्या कहते हैं मल्टीनोमियल मॉडल के हिसाब से देखनी पड़ेगी। ये डॉक्यूमेंट क्लासिफिकेशन के अंदर अगर हो तो मल्टीनोमियल नाइव बेस आपको यूज करना पड़ेगा, ये चीज आप याद रखें। अब ये यहाँ पर हो क्या रहा है इसकी हमें तफसील देखनी पड़ेगी, बेसिकली वो ये कर रहा है कि वो बेसिकली हिस्टोग्राम बना रहा है ऑफ ऑक्यूरेंस ऑफ द वर्ड्स, यानी ट्रेनिंग डेटा के हिसाब से ऑक्यूरेंस की क्या फ्रीक्वेंसी है, ट्रेनिंग डेटा के हिसाब से वर्ड्स की ऑक्यूरेंस की क्या फ्रीक्वेंसी है, उसका एक हिस्टोग्राम उसने बना लिया और उस हिस्टोग्राम को वो इस्तेमाल कर रहा है क्या करने के लिए, प्रेडिक्शन ऑफ द टेस्ट सेट के लिए।
ये हिस्टोग्राम के हिसाब से मैं अपनी चीजों को साफ देता हूँ। बेसिकली तो आइडिया यही है। ये प्रोडक्ट है, दिस इज द प्रोडक्ट साइन। ये प्रोबेबिलिटीज आपस में मल्टीप्लाई हो रही है विद रिस्पेक्ट टू आई। प्रोबेबिलिटी ऑफ के तो क्लास है ना, प्रोबेबिलिटी यस पी आई एक्स आई, तो पी वन टू द पावर एक्स वन, पी टू टू द पावर एक्स टू, दिस सीम्स एन एक्सपेक्टेड वैल्यू, लेकिन ऐसा नहीं है। ये लंबी डिस्कशन है, अब इसमें अगर आप कहते हैं तो मैं इसकी तफसीर आपको बता दूंगा, लेकिन हमारे लिए मेरे ख्याल में जो गॉसियन नाइव बेस है ना, वो दैट्स व्हाट वी आर गोइंग टू फोकस ऑन मोर, क्योंकि हमने डॉक्यूमेंट क्लासिफिकेशन में जाना नहीं है, तो वी कांट कवर एवरीथिंग। लेकिन जैसे जस्ट फॉर योर नॉलेज, इसकी तफसीर हम देख सकते हैं, लेकिन ठीक है। तो अभी क्विज के लिए तैयार हो जाए। मैं ऑनलाइन, आपका लैपटॉप वगैरह तो है ना? ठीक है, लेट मी जस्ट